All right, a very good evening to all of you. How are we today? Am I clearly audible and visible to you all? Welcome everyone to our channel and welcome to Saksham 90 Days Crash Course. You can say we are doing one chapter one day, and today is the turn of excretory products and their elimination. So are we all ready? All right, Army, I'm going to zoom the NCRT and I'm going to confirm it from you. Is it clearly visible? All right. So like the last time, we are going to read NCRT. I've marked a bit of it and I have collected some videos and GIFs which are going to help you understand how excretion happens, how there is counter current mechanism, how there is regulation. सबसे बड़ा हवा बच्चों का counter current mechanism है. So just to let you know, excretion majorly deals with 3-4 concepts on which questions come. One is the process of urine formation. The other is the counter current mechanism. The third is the regulation of kidney function, and also what are the units of excretion in different organisms, which is linked to classification. So these are major concepts upon which question come. Besides that, one or two odd questions might come from micturition or from the number of nephrons or the amount of urea excreted or a disorder that can be asked. Point taken. NCRT zoom. Zoom, zoom. I'll do that right away. Itna zoom chalega? Zyada zoom ho gaya. This would work for all of you? Prakhar, during live 8 AM section class that we are going to discuss. Now for all those who are new here or are first timers, we discuss questions every day, next day. Like if I am discussing the chapter today at 6 PM, I am going to discuss questions at 8 AM tomorrow morning. And for that, you have to subscribe to our channel, to our app with a mere amount of 999, where you can give UITS also, that is your test series. We are through with almost 6 of our tests and we are going to run the 7th one this weekend. These are the topic wise tests, and later we will have full length 5 tests also. So just for your information, this is the schedule of the UITS. Those who wanted to know the syllabus, this UITS 7 which is coming this weekend, we are left with 8, 9 and 10 also, the topic wise test followed by 5 full length tests. So all the subscribers can give these test series, can attend the 8 AM question and answer discussion session where you can ask your doubts, learn quick tricks, try to know how you're supposed to think while you're answering a question. Major cheez jo main bachon ko hamesha bolti hu, sirf theory pad lena, usse yaad kar lena, usse rat lena, that is not enough. If you really have to score, जैसे बच्चे बोलते भी हैं, mostly doubt भी रहते हैं कि bio में 90 questions होते हैं सबसे ज़्यादा attempt भी होते हैं, सबसे ज़्यादा negative marking भी इसी में होती है. तो just ये negative marking नहीं हो, उसके लिए आपको question पढ़ते वक्त, solve करते वक्त कैसा सोचना है, कैसे उसको attempt करना है, कैसे negative marking कम करनी है, कैसे दो जो options सही लग रहे हैं उसमें से सही कौन सा होगा, मोस्ट प्रोबेबल आंसर कौन सा होगा, क्योंकि कई बार दोनों ही सही होते हैं. सो दोज स्मॉल स्मॉल ट्रिक्स वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट व्हेन वी डिस्कस क्वेश्चंस एट 8 AM टुमारो फॉर द चैप्टर एलिमिनेशन ऑफ एक्सक्रीटरी वेस्ट प्रोडक्ट्स. एंड यू कैन आस्क योर डाउट्स ऑन टेलीग्राम पर्सनली टू मी. सो ऑल दोज हु आर सब्सक्राइब टू द उड़ान सक्षम प्राइम नो माई टेलीग्राम हैंडल एंड दे कैन मैसेज मी पर्सनली. वी विल टॉक ऑन पर्सनल बेसिस इन द मॉर्निंग. ओके, स्टार्ट करो अब. ऑलराइट, विदाउट वेस्टिंग एनी अदर टाइम,
हमें पता है कि चार टॉपिक में से क्वेश्चन आता है, फटाफट वो कर लेते हैं और जो मेजर टॉपिक्स हैं उनको हम डिटेल में पढ़ेंगे। वो बोलते हैं कि एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स को हम एलिमिनेट कैसे करते हैं, ये चैप्टर में हम उसका मैकेनिज्म डील करेंगे। उससे पहले जान लेते हैं कि एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट होते कौन कौन से हैं। वो बोलते हैं एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट होता है आपका अमोनिया, यूरिया और यूरिक एसिड। और स्पेसिफिकली फर्स्ट पैराग्राफ में ही बता दे रहे हैं कि अमोनिया सबसे ज्यादा टॉक्सिक होता है और यूरिक एसिड सबसे कम टॉक्सिक होता है, तो यूरिया कहीं बीच में आता है। तो ये टॉक्सिसिटी पे बहुत क्वेश्चन आता है, एक डिक्रीजिंग इंक्रीजिंग ऑर्डर में आपको पता होना चाहिए कि सबसे ज्यादा टॉक्सिक क्या है आपका अमोनिया, सबसे कम टॉक्सिक क्या है यूरिक एसिड, ठीक है, बीच में कहीं यूरिया आता है। अब वो बोलते हैं कि क्यों है ऐसा, क्योंकि अमोनिया इतना ज्यादा टॉक्सिक है उसको बहुत ज्यादा पानी चाहिए, तो वो यूजुअली एक्वेटिक एनिमल्स में वेस्ट प्रोडक्ट होता है, ठीक है। तो जितने भी आपके एक्वेटिक एम्फीबियंस हैं, एक्वेटिक एनिमल्स हैं, आपके बोनी फिशेस हैं, स्टार क्वेश्चन मार्क, इवन क्लासिफिकेशन ऑफ एनिमल्स से आते हैं, दे एक्सक्रीट अमोनिया एंड द प्रोसेस ऑफ एक्सक्रीशन ऑफ अमोनिया और द फिनोमेना इज नोन एज अमोनोटेलिज्म। द ऑर्गेनिजम्स आर नोन एज अमोनोटेलिक ऑर्गेनिजम्स एंड मोस्टली ये जो एक्सक्रीशन ऑफ अमोनिया होता है, क्योंकि इतना सारा पानी यूज करता है, तो ये पानी यूजुअली डिफ्यूजन से मूव करता है, ईदर थ्रू द सर्फेसिस ऑफ गिल्स और थ्रू एनी सर्टन स्किन सर्फेस। तो इसके अंदर किडनी का कोई ज्यादा रोल नहीं होता फॉर एक्सक्रीशन ऑफ अमोनिया। फिर वो बात करते हैं कि जो हमारा बाकी नाइट्रोजनस वेस्ट है, जैसे कि यूरिक एसिड, जैसे कि यूरिया, उनको कंपैरेटिवली कम पानी चाहिए एक्सक्रीशन के लिए, वो कम टॉक्सिक है। ये एक अडेप्टेशन करी गई है कि जब टेरेस्ट्रियल लाइफ फॉर्म्स आए तो टेरेस्ट्रियल लाइफ फॉर्म में पानी बड़ा कम है, तो इतना सारा पानी तो वो अमोनिया के साथ लूज कर नहीं सकते लैंड पे, तो अमोनिया को उन्होंने अपना वेस्ट प्रोडक्ट नहीं माना। उन्होंने कहा अमोनिया एक्सक्रीट करेंगे तो इतना सारा पानी भी एक्सक्रीट करना पड़ेगा, तो हम धरती पर रहेंगे कैसे इतना सारा पानी एक्सक्रीट कर देंगे, कुछ और देखते हैं, कोई और वेस्ट मटेरियल को चूज करते हैं, ये हमारे लिए नुकसानदायक हो जाएगा। तो उन्होंने कहा कि ठीक है यूरिया या यूरिक एसिड चूज कर लेते हैं, कम पानी वेस्ट होगा। सो दिस अडेप्टेशन टू नॉट हैव अमोनिया एज एन एक्सक्रीटरी वेस्ट प्रोडक्ट बट यूरिया और यूरिक एसिड वॉज एन अडेप्टेशन टू कंजर्व वाटर एज देयर एक्सक्रीशन डज नॉट नीड मच अमाउंट ऑफ वाटर, स्पेसिफिकली यूरिक एसिड में तो लीस्ट अमाउंट ऑफ वाटर होता है। तो जो लोग यूरिक एसिड एज ए एक्सक्रीटरी वेस्ट प्रोडक्ट रखते हैं वो यूजुअली वो होते हैं जिनको पानी कंजर्व करना होता है बहुत ज्यादा, वो लोग यूरिक एसिड करते हैं। जैसे कि आपके बर्ड, स्पेसिफिकली पूछा जाता है यूरिक एसिड एज एन एक्सक्रीटरी वेस्ट मटीरियल किन ऑर्गेनिजम्स में देखा जाता है, रेप्टाइल्स, बर्ड्स, लैंड स्नेल्स एंड इंसेक्ट्स, ये चार आपको याद रखने हैं कि ये यूरिक एसिड एक्सक्रीट करते हैं, उनका एक्सक्रीटरी वेस्ट प्रोडक्ट या नाइट्रोजनस वेस्ट प्रोडक्ट यूरिक एसिड है। बचा कौन, आपके मैमल्स, आपके टेरेस्ट्रियल एम्फीबियंस एंड योर सर्टन मरीन फिशेस लाइक योर कार्टिलेजनस फिशेस, दे एक्सक्रीट यूरिया। तो बड़ा उल्टा है, बोनी फिशेस अमोनिया एक्सक्रीट करते हैं, कार्टिलेजनस फिशेस आपके यूरिया एक्सक्रीट करते हैं। ये डिफरेंस आपको याद रहना चाहिए विद रिस्पेक्ट टू कौन क्या नाइट्रोजनस वेस्ट रिमूव करते हैं, ठीक है। कमिंग फॉरवर्ड टू कि अब हमारे कौन से ऐसे ऑर्गन्स हैं जो हमें ये वेस्ट प्रोडक्ट रिमूव करने में हेल्प करते हैं फॉर ऑल द ऑर्गेनिजम्स। देखो हम बोलते हैं कि जो हमारे सबसे मोस्ट प्रिमिटिव टाइप ऑफ एनिमल्स है, पॉरीफेरा, निडेरिया, टीनोफोरा, उनके अंदर तो कोई ऑर्गन सिस्टम या है ही नहीं ऑर्गन, तो उनके अंदर सिर्फ टिश्यू लेवल ऑर्गेनाइजेशन है, तो वो तो सिर्फ डिफ्यूजन से कर देते हैं। जब हमारे पास ऑर्गन या ऑर्गन सिस्टम लेवल ऑर्गेनाइजेशन आती है, जैसे कि प्लैटी हेलमेंट्स में, वहां पे हमें ऑर्गन्स ऑफ एक्सक्रीशन देखने को मिलते हैं, और स्पेशली प्लैटी हेलमेंट्स का तो बहुत पूछा जाता है। आपके फ्लेम सेल्स या जिनको हम प्रोटोनेफ्रीडिया बोलते हैं, कई बार आ जाता है कि फ्लेम सेल्स किन का एक्सक्रीटरी ऑर्गन है, अगर सिर्फ एक का पूछा जाए तो आपने प्लैटी हेलमेंट्स को मान लिया, उनका कैरेक्टरिस्टिक फीचर है, या फिर बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स दिए उसमें से चूज करना होगा कि इनमें से कितने ऑर्गेनिजम्स में फ्लेम सेल्स एक एक्सक्रीटरी ऑर्गन है, 10-12 दिए हो सकते हैं, उसमें से 4-5 हो भी सकते हैं, तो यू हैव टू काउंट द नंबर ऑफ ऑर्गेनिजम्स, ऑप्शन में 1, 2, 3, 4, 5 लिखवाएगा। सो दीज काइंड ऑफ क्वेश्चंस कैन कम फ्रॉम द ऑर्गन्स ऑफ एक्सक्रीशन, स्पेशली विद रिस्पेक्ट टू फ्लेम सेल्स। इसमें इन्होंने मेंशन कर रखा है, एंड कई बार ये ऑब्जेक्शनेबल भी हो जाते हैं कि इसमें रोटिफर्स, एनलीड्स, प्लानेरिया आपका फ्लैटवर्म और सिफेलोकॉर्डेट्स भी लिखा है कि ये लोग आपका एक्सक्रीशन करते हैं विद द हेल्प ऑफ फ्लेम सेल्स। सो प्लीज
अगर क्वेश्चन का स्टेटमेंट जैसा भी पूछ रहा है उस हिसाब से आप अपने ऑप्शंस का मोस्ट प्रोबेबल आंसर देखोगे. इज इट रिलेटेड टू योर क्लासिफिकेशन एडवांसमेंट फ्रॉम इनवर्टिब्रेट्स टू कॉर्डेट्स टू प्रोटोकॉर्डेट्स, कि उसमें सेफेलोकॉर्डेट आ रहे हैं, या फिर इट इज प्योरली ट्राइंग टू आस्क यू अबाउट द ऑर्गन ऑफ एक्सक्रीशन विद रिस्पेक्ट टू द एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट. So please, depends upon the question, depends upon the statement, depends upon the option, what is going to be the most probable answer. Okay? What you have to remember is, it is possible that we consider cephalocaudate here or in terms of, in the lineage ki wo advanced caudate. Okay? So flame cells, aapko yaad rakhna hai. Rotifers, bachcho ka question hota hai ki ma'am rotifers kya hote hai. Bachcho, rotifers are a kind of organisms jinka abhi classification fix nahi hai. बट वो प्लैटीहेलमिंथ्स जैसे होते हैं उनके हेड रीजन में एक कोरोना टाइप का होता है, अलग सी कैप टाइप की होती है. ठीक है, दे आर सूडो सीलोमेट्स. तो ना ये आपके राउंड वर्म्स है ना ये आपके फ्लैट वर्म्स है, इनके बीच के कुछ और कुछ कुछ फीचर्स तो इनके इवन टीनोफोरस से मिलते हैं. तो अभी इनकी क्लासिफिकेशन सेट नहीं है. हाँ, बट ये इनवर्टिब्रेट्स है, कुछ कुछ प्लेटफॉर्म्स जैसे होते हैं, इसलिए इनके अंदर एक्सक्रीशन भी फ्लेम सेल्स की तरह से होती है. देन कम्स योर नेक्स्ट एक वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट कि जब ये हमारा एलिमिनेशन करते हैं तो इनका मेजर रोल होता है ऑस्मो रेगुलेशन करना, वाटर सॉल्ट बैलेंस करना. कई बार क्वेश्चन आ जाता है कि व्हाट इज द डिफरेंस, कि जो आपके प्रोटोनेफ्रीडिया और नेफ्रीडिया है दोनों में फर्क क्या है. हम बोलते हैं प्रोटोनेफ्रीडिया मेनली सिर्फ ऑस्मो रेगुलेशन करते हैं, प्राइमरली ओनली विद ऑस्मो रेगुलेशन, जबकि जो आपके नेफ्रीडिया है जैसे कि आपको आपके अर्थवर्म में देखने को मिलते हैं, उनका काम क्या है कि वो ऑस्मो रेगुलेशन तो करते हैं, साथ में उनका नाइट्रोजनस वेस्ट रिमूव करने में भी बहुत बड़ा रोल होता है. सो दो दे आर द ऑर्गन्स ऑफ एक्सक्रीशन फ्लेम सेल्स, बट दे आर मेजरली कंसर्न्ड विद सॉल्ट वाटर बैलेंस. नेफ्रीडिया ऑन द अदर हैंड दे आर responsible for nitrogenous waste removal also as well as osmoregulation also, fluid ion balance. Similarly, malpighian tubules जो आपके cockroaches insects के अंदर excretory organs हैं, ये भी nitrogenous waste removal करते हैं और osmoregulation करते हैं. फिर question आ जाता है antennal glands और green glands, ये किन में excretion करते हैं, आपके crustaceans, these are your arthropods जो marine prawns हैं, ठीक है, जिनके अंदर cephalothorax होता है, उनके अंदर ये लोग एक्सक्रीशन करने में हेल्प करते हैं. तो ये तीन चार आपके ऑर्गन ऑफ एक्सक्रीशन है जो आपकी क्लासिफिकेशन से लिंक्ड क्वेश्चन आ सकता है, विद एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट लिंक क्वेश्चन आ सकता है, आपको आना चाहिए. फ्लेम सेल्स जिनको प्रोटोनेफ्रीडिया बोलते हैं, नेफ्रीडिया, मालपिजियन ट्यूब्यूल्स, एंटेनरी ग्लैंड. ऐसा भी आ जा सकता है कि विच ऑफ द फॉलोइंग आर रिस्पॉन्सिबल फॉर एक्सक्रीशन, उसमें ग्रीन ग्लैंड, फैट बॉडीज, मालपिजियन ट्यूब्यूल्स, ऑल ऑफ दीज. तो आप ऑल ऑफ दीज मार्क करो क्योंकि फैट बॉडीज भी कॉकरोच में एक्सक्रीशन करने में हेल्प करती हैं. नाउ दिस कम्स फ्रॉम स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन इन एनिमल्स, क्लासिफिकेशन एज वेल एज एक्सक्रीशन. तो दो तीन चैप्टर्स को लिंक करके भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, आपको आना चाहिए. देन कम्स ह्यूमन एक्सक्रीटरी सिस्टम. हमें मालूम है कि एक्सक्रीटरी सिस्टम में हमारे पास किडनीज है, किडनीज के साथ जो वो ट्यूब है जो कैरी करती है, यूरिन फॉर्म करती है जब किडनी टू द यूरिनरी ब्लैडर. हमारे पास यूरेटर्स है, हमारे पास यूरिनरी ब्लैडर है, हमारे पास यूरेथ्रा है, दीज ऑल टुगेदर विद द ब्लड वेसल्स एंड एड्रीनल ग्लैंड व्हिच इज प्रेजेंट एज अ कैप ओवर द किडनी are a part of our excretory system. Okay, I'm not going into the detail of it. Kuch kuch facts jo kidney ke aapko malum hone chahiye specifically with respect to its position. Hum bolte hain last thoracic, that means T12 and third lumbar L3. T12 और L3 के बीच में प्रेजेंट होती है. रेट्रोपेरिटोनियल होती है. रेट्रो का मतलब हमारी बॉडी में आगे की तरफ नहीं है, पीछे की तरफ है. ठीक है, ऑन द बैकवर्ड साइड, ऑन द वेंट्रल साइड नहीं है, ऑन द डॉर्सल साइड है. अगर आप देखो ये वेंट्रल साइड ऑफ द बॉडी है, वो डॉर्सल साइड है, तो टुवर्ड्स द डॉर्सल साइड है. रेट्रो पेरिटोनियली, पेरिटोनियम माने लाइनिंग ऑफ द बॉडी, पीछे की तरफ प्रेजेंट होती है. ठीक है, ज्यादा लंबी नहीं होती, 10 सेंटीमीटर, 5 सेंटीमीटर, उसके आगे पीछे 1-2 सेंटीमीटर आप एड कर सकते हो. ठीक है, 10 और 5 आपने याद रखना है, 10 लेंथ 5 विड्थ मैक्सिमम. कभी इस पर क्वेश्चन पूछा नहीं गया. वेट 150 ग्राम, जैसे 10 और 15 है, 150 है, नॉट डिफिकल्ट टू रिमेम्बर.
हर किडनी के आउटर लेयर में एक टफ कैप्सूल होता है और अंदर से अगर हम उसको कंपेयर करें तो हम बोलते हैं कि उसके दो रीजन्स होते हैं, एक आउटर कॉर्टेक्स और इनर मेडुला। इस पे बहुत क्वेश्चन आते हैं कि मेडुला के अंदर जगह जगह पर कॉर्टेक्स अंदर घुसने की कोशिश करता है लाइक दिस, कि ये तो मेरा मेडुला है तो ये सारा रीजन मेरा मेडुला होना चाहिए था, बट अब मेडुला में कॉर्टेक्स कहता है कि मेरे को तो बहुत कम जगह मिली है बाहर, ये कोई बात थोड़ी हुई, मैं तो तेज जगह भी लूंगा, तो बीच बीच में यहाँ पे एक्सटेंड करता है। आइडियली कॉर्टेक्स शुड हैव बीन ओनली ऑन द आउटर साइड, बट इट एक्सटेंड्स इनवर्ड्स आल्सो। दिस इनवर्ड एक्सटेंशन ऑफ कॉर्टेक्स इन द मेडुला, दीज रेड एरोज, दीज आर कॉल्ड रीनल कॉलम्स ऑफ बर्टिनी। इस पे क्वेश्चन आता है कि वेयर आर दे प्रेजेंट, ये किसकी एक्सटेंशन है, ये कॉर्टेक्स की एक्सटेंशन है इन टू द मेडुला। हमेशा इनर पोर्शन को मेडुला बोलते हैं, आउटर पोर्शन को कॉर्टेक्स बोलते हैं। यू कैन अप्रिशिएट द सेम हियर, कैन यू ऑब्जर्व, दिस इज अ 3D डायग्राम ऑफ किडनी। इफ यू रोटेट इट, ये आउटर आपका टफ कैप्सूल आपको नजर आ रहा है, और अगर आप देखो कि अंदर की तरफ एक कॉर्टेक्स वाला एरिया है जहां पे ये ब्लड वेसल्स है, यू कैन अप्रिशिएट दिस एरिया इज कॉर्टेक्स, राइट, एंड दीज पिरामिड्स, दीज आर मेडुलरी पिरामिड्स, इनको हम रीनल पिरामिड्स बोलते हैं, दीज, ओके, एंड ये जो एरिया है ऑन द मीडियल साइड जिसको हम बोलते हैं टुवर्ड्स द सेंटर ऑफ द बॉडी, इसको हम हाइलम बोलते हैं, जहां से आपके सारे ट्यूब्स, चाहे वो आर्टरी है, वेन है, या फिर आपका यूरेटर है, एंटर या एग्जिट करते हैं, ठीक है। इन ट्यूब्स की एक एक्सटेंशन भी आपको मालूम होनी चाहिए कि ये ट्यूब्स बंद कैसे रहेंगे। इफ वी कैन पॉज इट एंड सी, ऑल राइट, कैन यू अप्रिशिएट दिस ट्यूब विच इज कमिंग फ्रॉम द पिरामिड। इसकी डेफिनेशन दी हुई है, हमारे पास माइनर कैलाइसिस है, हमारे पास मेजर कैलाइसिस है। ये कैलाइसिस कुछ नहीं है, पोर्शंस है, रीजन्स है, जो आफ्टर ऑल बेसिकली ट्यूबुलर एक्सटेंशंस है, ठीक है। ये हमारे माइनर कैलाइसिस, ये हमारे मेजर कैलाइसिस, और ये सब जुड़कर आपका यूरेटर बना रहे, विच इज गोइंग टू पास द यूरिन विच इज फॉर्म बाय किडनी इन टू द यूरिनरी ब्लैडर। तो जिसको कंफ्यूजन है कि आपके पास क्या होता है, आपके पास माइनर कैलाइस और मेजर कैलाइस अल्टीमेटली ट्यूब्स हैं जो यूरेटर बना रहे हैं, और ये माइनर कैलाइस कहाँ से आ रहे हैं कि जो ये आपकी पिरामिड के अंदर जितनी भी कलेक्टिंग डक्ट्स हैं वो सब जुड़ जुड़ कर आपके माइनर कैलाइस बना रहे हैं। तो आप यहाँ पे लिख सकते हो कि जो आपकी कलेक्टिंग डक्ट्स हैं वो आपका माइनर कैलाइस बना रहे हैं। ठीक है, तो अब स्ट्रक्चर में कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि हमारे पास एक आउटर कॉर्टेक्स है, वो एक्सटेंड करता है मेडुला में, तो रीनल कॉलम्स ऑफ बर्टिनी बनाते हैं। मेडुला में क्या है, पिरामिड्स है, और वो पिरामिड्स के अंदर आपके नेफ्रॉन्स प्रेजेंट है, कॉर्टेक्स में भी आपके नेफ्रॉन्स प्रेजेंट है, और इन सब नेफ्रॉन्स के जो पार्ट्स हैं हमें मालूम है, उनका जो एंड पार्ट होता है जिसको हम कलेक्टिंग डक्ट बोलते हैं, भी हम डिस्कस करेंगे, दे जॉइन टू फॉर्म माइनर कैलाइस, मेजर कैलाइस एंड फाइनली यूरेटर। यू कैन अप्रिशिएट हियर, इफ आई कैन इंक्रीज, what is the organization of the kidney, see you have nephrons present and millions of nephrons present, they are organized and they are present like this as a cluster, you have a Bowman's capsule, you have a PCT, you have a loop of Henle, you have a DCT, and then you have collecting ducts, bahut sare DCT ek collecting duct mein aate hain, aur ye sari collecting duct fir judkar kya banati hai, minor calyces, fir major calyces, aur fir ureter. You can look again once again. Ki so many nephrons are present in each kidney. How many nephrons are present in each kidney? Another fact question. Anybody who can answer me this, please?
हाँ जी देखिए कितने जाग रहे हैं, आंखें नहीं देखे, आंसर बताएं। हाउ मेनी नेफ्रॉन्स डू यू इमेजिन दे आर हियर प्रेजेंट इन ईच किडनी? There are about 1 million nephrons present in each kidney. Now this word each kidney makes a difference. What are the total number of nephrons present in our body? 1 million, 2 million, 3 million, 4 million. What will you mark? 1 million in each kidney. We have two kidneys. So total number of nephrons becomes 2 million. They play with words like that. So please read your question very carefully. Are they asking about the number of nephrons in one kidney, two kidney, total number of nephrons? So please, please, please be careful. Is this being understood? And your nephrons are not arranged as straight they show. हम नेफ्रॉन कैसा ड्रॉ करते हैं? ऐसा ड्रॉ करते हैं ना कि जी ऐसा होता है हमारा नेफ्रॉन, पीसीटी यहाँ होता है, डीसीटी यहाँ होता है, कलेक्टिंग डक्ट यहाँ होती है, ऐसा ड्रॉ करते हैं। एक्चुअली में ऐसा प्रेजेंट नहीं होता, दे आर ऑल क्लस्टर्ड टूगेदर। आपका पीसीटी और डीसीटी इतना ज्यादा कॉइल्ड होता है कि डीसीटी कम्स वेरी क्लोज टू योर बोमैन्स कैप्सूल। I'll show you. Can you appreciate this? This is a Bowman's capsule. एक पूरा बॉल होता है, वो बॉल अंदर से कैसा होता है कि उसके अंदर एक बहुत सारा कैपिलरी नेटवर्क होता है। And if you appreciate the beginning of this, can you appreciate here what is the position of your PCT and DCT and Bowman's capsule? ये आपका बोमैन्स कैप्सूल है, ये आपका पीसीटी है और यही कॉइल आपका डीसीटी है। तो आपके बोमैन्स कैप्सूल, आपके डीसीटी और डीसीटी और बोमैन्स कैप्सूल के अंदर जो प्रेजेंट आपकी एफरेंट और इफरेंट आर्टेरियल्स है, वो लोग सब एक दूसरे के बहुत पास होते हैं। तो ये जो इनका आसपास रहना है, ये बच्चों को समझ नहीं आता जब तक उनके दिमाग में ये वाला डायग्राम होता है। तो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू टू अंडरस्टैंड। ऐसे नेफ्रॉन सीधा नहीं प्रेजेंट होता किडनी के अंदर, दे आर हाईली कॉइल्ड, देयर सो मेनी प्रेजेंट टुगेदर दैट देयर पोजीशन इज समवॉट लाइक कि ऐसा टेढ़ा होता है आपका बोमैन्स कैप्सूल। ये पीसीटी है, ये लूप ऑफ हेनले है, तो यहाँ पे डीसीटी आ जाता है और फिर ये कलेक्टिंग डक्ट है। सो योर डीसीटी इज वेरी नियर, आई विल ड्रॉ इट हियर, वेट। This is your Bowman's capsule. This is your PCT. This is your loop of Henle. This is somewhere where your DCT occurs. And then your collecting duct. तो जो आपका DCT है और जो आपके Bowman's capsule के afferent और efferent arterioles हैं, ये लोग आपस में बहुत पास हैं और एक ये modification करते हैं इनके cells की और ये एक apparatus बनाते हैं जिसको हम बोलते हैं जक्स्टा ग्लोमेरुलर apparatus, जो बहुत ज्यादा पूछा जाता है JGA की ग्लोमेरुलस के आसपास। ग्लोमेरुलस आपकी जो कैपिलरी नेटवर्क है जो बोमैन्स कैप्सूल के अंदर है, जो सेल्स है और जो डीसीटी के सेल्स है वो आपस में एक दूसरे के साथ मॉडिफाई करके ये एक स्ट्रक्चर बनाते हैं जक्स्टा ग्लोमेरुलर apparatus। इसको समझने के लिए ये डायग्राम और ये इंटरप्रिटेशन बहुत जरूरी है। एंड इट लुक्स समवॉट लाइक दिस कि आपका बोमैन्स कैप्सूल है, उसके अंदर ये एफरेंट और इफरेंट आर्टेरियोल है और ये आपका डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड टिब्यूल है। तो ये जो डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड टिब्यूल है, इसके सेल्स और इनके बीच में जो सेल्स दब गए हैं, डीसीटी और आर्टेरियोल के बीच में जो सेल्स दब गए हैं, ये सब मिलकर आपका जक्स्टा ग्लोमेरुलर apparatus बनाते हैं, विच इज रिस्पॉन्सिबल फॉर रिलीजिंग योर रेनिन एंड योर रास मैकेनिज्म फॉर रेगुलेशन ऑफ किडनी फंक्शन। तो अगर एनाटॉमी अच्छे से आती है
पोजीशन अच्छे से मालूम है तो वो क्या रोल प्ले कर सकती है उसके बारे में जानना आसान हो जाता है। तो हमेशा जब भी फिजियोलॉजी पढ़ाई जाती है पहले स्ट्रक्चर पढ़ाया जाता है ये बताने के लिए कि अगर स्ट्रक्चर मालूम है उसकी जगह मालूम है तो उसका फंक्शन पढ़ने में आसानी होगी। ठीक है, सो व्हेन वी रीड स्ट्रक्चर ऑफ किडनी वी नीड रीड स्ट्रक्चर ऑफ नेफ्रॉन यू शुड नो व्हाट इज जक्स्टा ग्लोमेरुलर एपरेटस ऑल्सो और कैसे वो बनता है, कैसे आपका डिस्टल कॉन्वोल्यूटिव ट्यूब्यूल बोमैन्स कैप्सूल के आसपास आके बैठता है। We can once again have a look at a different image for a better understanding. Just give me one second. Hanji, can you appreciate? These are your major, minor. Calyces forming ureter which is coming out of hilum. This is your Bowman's capsule which is a ball like structure जिसके अंदर ये glomerular capillaries आ रही है, बन रही है basically, एक arteriole आ रहा है, network of capillary में टूट रहा है और फिर वही network of capillary एक जाने वाला arteriole बना रहा है जिसको हम efferent arteriole बोलते हैं, आने वाला efferent, जाने वाला efferent. एंड किसी भी डायग्राम में सीधा नहीं है बोमैन्स कैप्सूल, उन्होंने टेढ़ा ड्रॉ किया, समझ रहे हो? हाउ नेफ्रॉन्स आर प्रेजेंट इनसाइड द किडनी, वेयर दे आर प्रेजेंट इनसाइड द किडनी, दे प्रेजेंट इन द कॉर्टेक्स आल्सो, दे प्रेजेंट इन द मेडुला आल्सो. ठीक है, पूरे किडनी में आपके कॉर्टेक्स में भी नेफ्रॉन्स होते हैं, मेडुला में भी नेफ्रॉन्स होते हैं और आसपास कनेक्टिव टिश्यू भी होते हैं एंड ये सब एक टफ कैप्सूल में बंद होते हैं जो आउटर टफ कैप्सूल ऑफ किडनी होता है. क्लियर है? ऑलराइट. Just for those afferent and efferent arteriole, the ones which come is an afferent arteriole, the one which goes is an efferent arteriole and this network of capillaries which is formed is known as glomerulus. ठीक है? Coming back to NCRT, अब हमें structure समझ में आ गया, हमें part समझ में आ गया कि हमारे पास एक proximal convoluted tubule है, हमारे पास एक distal convoluted tubule है, हमारे पास एक loop of Henle होता है, हेयरपिन टाइप का और एक डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल होता है. ठीक है, अब वो ये बोलते हैं कि जो लूप ऑफ हेनले है उसके बेसिस पे हमारे पास दो टाइप के नेफ्रॉन्स होते हैं. अगर डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल और प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल के बीच में लूप ऑफ हेनले बड़ा छोटा है, ठीक है, तो हम वैसे वाले नेफ्रॉन्स को बोलते हैं कॉर्टिकल नेफ्रॉन्स. क्यों? क्योंकि वो कॉर्टेक्स में पाए जाते हैं एंड यूजुअली उनका लूप ऑफ हेनले जो है वो बहुत कम मेडुला के अंदर आता है क्योंकि वो ये चीज पहले बता चुके हैं कि जो भी हमारे पार्ट्स हैं जैसे कि मैल्फीजियन टिब्यूल, पीसीटी, डीसीटी, ये सब कॉर्टिकल पोर्शन में ही रहते हैं किडनी के, बस एक लूप ऑफ हेनले ही है जो ज्यादातर मेडुला तक एक्सटेंड करता है. जितने भी नेफ्रॉन्स है उन सबका पीसीटी, डीसीटी और बोमैन्स कैप्सूल वाला हिस्सा कॉर्टेक्स तक ही रहता है, मेडुला में नहीं आता. मेडुला में अगर कुछ नेफ्रॉन्स का आता है तो वो लूप ऑफ हेनले ही है. ठीक है, और ये लूप ऑफ हेनले कई बार छोटा होता है, कई बार बड़ा होता है. तो कई बार बहुत छोटा सा पोर्शन लूप ऑफ हेनले का आता है मेडुला में, कई बार बहुत बड़ा सा पोर्शन आता है. तो जिनका लूप ऑफ हेनले छोटा है वो आपके कॉर्टिकल नेफ्रॉन्स है कि मेजर पोर्शन कॉर्टेक्स में ही रह जा रहा है. जिनका लूप ऑफ हेनले बहुत बड़ा है, ठीक है, पार्ट ऑफ नेफ्रॉन विच इज मेजरली प्रेजेंट इन योर मेडुला, उनको हम जक्स्टा मेडुलरी नेफ्रॉन्स बोलते हैं क्योंकि लूप ऑफ हेनले बहुत बड़ा है. एंड ऐसा क्यों होता है? वो बोलते हैं कि जिनका लूप ऑफ हेनले बहुत बड़ा होता है इट इज मेजरली रिस्पॉन्सिबल फॉर योर कंसेंट्रेशन ऑफ यूरिन. ये मेजर रोल है लूप ऑफ हेनले का, जो मेंशन भी किया गया है आगे जब पार्ट्स ऑफ नेफ्रॉन को हम पढ़ते हैं कि व्हाट इज द रोल ऑफ लूप ऑफ हेनले. इट्स रोल इज फॉर कंसेंट्रेशन, to maintain the high concentration or osmolarity of medullary interstitium. अगर question पूछ लिया जाए what is the major role of loop of Henle, it is reabsorption of sodium, it is reabsorption of water, it is maintaining high osmolarity of medullary interstitium or it is secretion of potassium, तो आप reabsorption of water mark नहीं करोगे तब, क्योंकि तब उसका major role क्या है, maintaining high osmolarity ऑफ मेडुलरी इंटरस्टिशियम. करता है पानी रीअब्सॉर्ब, मना नहीं कर रहे, पर उसका प्राइमरी रोल वो नहीं है. उसका प्राइमरी रोल क्या है?
पानी रीअब्सॉर्ब करने के साथ साथ वो मेडिला की इंटरस्टीशियम कंसेंट्रेशन को बढ़ाता है क्योंकि वो एक्टिवली सोडियम बाहर पंप भी करता है. तो आपको तब मोस्ट अप्रोप्रिएबल ऑप्शन चूज करना है विच इज गोइंग टू बी कंसेंट्रेशन ऑफ मेडिलरी इंटरस्टीशियम. ठीक है, दैट इट डज विद द हेल्प ऑफ काउंटर करंट मैकेनिज्म. वी विल रीड इट इन डिटेल. हैड इट बीन द क्वेश्चन कि ये ऑप्शन नहीं होता, what is the role of loop of Henle? Reabsorption of sodium, reabsorption of bicarbonate, reabsorption of water or reabsorption of potassium, then the most probable answer would have been reabsorption of water. So totally depends what is the statement, how is the statement framed, what are the probable four options given, then you will choose your answer. This is the science of how you're supposed to solve a question. There can be many questions such like that we're going to discuss tomorrow morning at 8 a.m. And reminding you again, only those who are subscribed to Saksham Prime can attend the 8 a.m. question answer session because it happens in the app only. So you have to download the app and subscribe and do it. Okay, so please do come practice questions. The more you practice, the better you get. Coming back to structure, ki cortical nephron kya hota hai aur juxtamedullary nephron kya hota hai. Ki jab humne nephron ka structure padh liya, main sirf zoom out kar rahi hu dikhane ke liye ki hum yahan tak cover kar chuke hain ki mera kidney aur mera ureter aur urinary bladder, these are parts of my urinary system. Kitne nephrons hote hain hamare kidney mein, hamare 1 million nephrons hote hain, wo maine highlight karke rakha hai, capsule bata diya. एक चीज जो आपको मालूम होनी चाहिए कि जो बोमैंस कैप्सूल के अंदर ग्लोमेरुलस है, इन दोनों को अगर मिला दें तो हम एक नाम देते हैं. कई बार इस पे भी क्वेश्चन आ जाता है, इसको हम माल्फीजियन बॉडी या फिर रीनल कॉर्पसेल भी बोलते हैं. तो आपको ये तीनों नाम पता होने चाहिए कि सिनोनिमस है. अब वापस से जूम इन कर दे रही हूँ. बोमैंस कैप्सूल बोले, ग्लोमेरुलस बोले, दोनों को साथ मिला के माल्फीजियन बॉडी बोले या रीनल कॉर्पसेल बोले, बात एक ही है. तो चारों में से किसी का भी नाम लिखा जा सकता है कि विच इज रिस्पॉन्सिबल फॉर अल्ट्रा फिल्ट्रेशन या व्हाट इज द रोल ऑफ बोमैंस कैप्सूल, इज इट हेल्पफुल इन ट्यूबुलर रीअब्सॉर्प्शन, सीक्रीशन, फिल्ट्रेशन, ऑल ऑफ दीज. तो हमेशा ऑल ऑफ दीज दिया है तो उसका काम ऑल ऑफ दीज नहीं होगा. रीनल कॉर्पसेल अगर दिया है, कंफ्यूज करने के लिए बोलेंगे रीनल कॉर्पसेल इज रिस्पॉन्सिबल फॉर अब्सॉर्प्शन, सीक्रीशन और अल्ट्रा फिल्ट्रेशन, ऑल ऑफ दीज. तो बच्चे जिन्होंने पढ़ा नहीं होता, अब रीनल तो पूरी किडनी होती है तो पूरा यूरिन बनाते होंगे, तीनों स्टेप करते होंगे, ऑल ऑफ दीज मार्क कर देते हैं. ऐसा नहीं करना है. प्लीज बी वेरी प्रिसाइज व्हेन यू आर प्रिपेयरिंग, रीड एवरी वर्ड, ट्राई टू अंडरस्टैंड एवरी कॉन्सेप्ट, एवरी स्टेप. कि रीनल कॉर्पसेल इज द अदर नेम फॉर बोमैंस कैप्सूल अलॉन्ग विद ग्लोमेरुलस एंड दे आर रिस्पॉन्सिबल फॉर अल्ट्रा फिल्ट्रेशन ऑफ ब्लड. द फिल्ट्रेशन प्रोसेस व्हाइल यूरिन फॉर्मेशन इज डन बाय बोमैंस कैप्सूल अलॉन्ग विद ग्लोमेरुलस. तो यहाँ पे ऑल ऑफ दीज आंसर मार्क नहीं करना, यहाँ पे अल्ट्रा फिल्ट्रेशन मार्क करना है. ठीक है, हाउ डज दिस अल्ट्रा फिल्ट्रेशन टेक प्लेस, व्हाट आर द फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल, व्हाट इज द रेट ऑफ फिल्ट्रेशन, व्हाट आर द सेल्स इन्वॉल्व, उस पे बहुत क्वेश्चन आ जाते हैं. सो दिस इज द प्रोसेस हाउ फिल्ट्रेशन एक्चुअली हैपेंस. वो बोलते हैं कि अगर आपका रीनल आर्टरी आ रहा है, वो ब्रेक करता है आर्टीरियोल में, बहुत सारे आर्टीरियोल में, और बहुत सारी ब्रांचेस होती है फिर उस आर्टीरियोल की जो हर एक नेफ्रॉन के पास जाती है. तो जो आने वाला आर्टीरियोल होता है उसको हम एफरेंट बोलते हैं. वो एक नेटवर्क ऑफ कैपिलरीज में टूटता है और फिर एक जाने वाला इफेक्ट होता है. ये सब वो एक गोल बॉल के अंदर हो रहा है. ये वाला गोल बॉल जो एक्चुअली में अंदर से ऐसा दिखता है, बाहर से इट्स जस्ट अ बॉल, देयर इज एन एंट्री ऑफ आर्टेरियल. सो हम उसको बोलते हैं कि ये डबल वॉल है, एक आउटर और एक इनर. कैन यू अप्रिशिएट, ये आउटर वॉल है और अब जो दिख रही है वो आपकी इनर वॉल है. ठीक है, सो बोमैंस कैप्सूल is a double wall layered structure. This is outer, now this is the inner. This is the inner wall. This is the outer wall. And these two walls are responsible for forming a filtration unit. Outer to covering banana hai. Inner wall jo hai, wo aapka filtration karti hai because it is in the contact of the blood capillaries. Theek hai? Jo inner wall hai, uske andar kuch cells present hote hain, jinko hum bolte hain ki hamare podocytes hain. Which are forming slits, जिनके अंदर से आपका ब्लड का जो प्लाज्मा है वो फिल्टर करके बाहर निकल सकता है. As you can appreciate here, कि ब्लड फ्लो कर रहा है और some amount of fluid is passing from the inner wall of the Bowman's capsule into the next part of the nephron, that is the PCT. तो क्या क्या इन्वॉल्व होता है फिल्टरेशन में, स्पेसिफिकली NCERT कहती है कि तीन लेयर्स इन्वॉल्व होती हैं. एक
आपकी ये जो ग्लोमेरुलर कैपिलरी है इसका एपिथीलियम, दूसरा आपका जो बोमैंस कैप्सूल का लाइनिंग है उसका एपिथीलियम, और तीसरा आपके इन दोनों एपिथीलियम की जो बेसमेंट मेम्ब्रेन है, जस्ट लाइक रेस्पिरेशन के अंदर रेस्पिरेटरी मेम्ब्रेन होता है, नेफ्रॉन में आपके बोमैंस कैप्सूल और ग्लोमेरुलस आपका ये फिल्टरेशन मेम्ब्रेन बनाते हैं, एंडोथीलियम ऑफ द कैपिलरी, एपिथीलियम ऑफ द बोमैंस कैप्सूल एंड बेसमेंट मेम्ब्रेन, दे थ्री फॉर्म द filtering membrane through which the blood is filtered and the fluid, the filtrate comes inside the proximal convoluted tubule. Bilkul molecular basis pe dekhi to ye teen hai. Can you appreciate ki mere paas endothelium hai, mere paas basement membrane hai, aur fir mere paas Bowman's capsule ke cells hai, and ye jo Bowman capsule ke cells hai, jo inner wall hai, हम बोलते हैं कि उनके बीच में छोटे छोटे स्लिट्स होते हैं, इन सेल्स को हम बोलते हैं पोडोसाइट्स, ठीक है, और इन स्लिट्स को हम बोलते हैं कि मेरे स्लिट पोर्स हैं जिसके अंदर से मेरा प्लाज्मा जा रहा है, एंड सिर्फ ये हमारे इनमें नहीं है, अगर आप अप्रिशिएट करो तो जो आपकी कैपिलरी है, इसको और बड़ा करती हूँ, क्या आप कैपिलरी में भी वो पोर दे पा रहे हो? Can you appreciate this pore from which this substance is moving out? तो पहले वो capillary के pore से बाहर निकलता है, फिर वो podocytes के pore से बाहर निकलता है, और फिर वो जाके कहीं PCT में जाता है। तो इन capillaries को हम बोलते हैं fenestrated capillaries. Fenestrated माने इसके अंदर भी एक fenestrae opening है। पहले वहाँ से सामान बाहर निकलता है, फिर आपका Bowman's capsule से बाहर निकलता है, फिर जाके वो कहीं आगे वाली nephron tubule में जाता है PCT में। And this process is known as ultrafiltration, which occurs due to a pressure difference. Okay, there is a pressure which is regulating this movement of fluid. Wo pressure kahan se aata hai? Hum bolte that pressure is because of the volume of blood, the hydrostatic pressure, the osmotic pressure of blood, as well as jo Bowman's capsule ke andar aapko pressure feel hota hai fluid ka. Un sab ka ek mila jula pressure difference jo ek net movement leke aata hai इस डायरेक्शन में, ठीक है, आपको एक फेयर आइडिया होना चाहिए कि वो प्रेशर्स क्या होते हैं जो कि ये अल्ट्रा फिल्ट्रेशन ऑफ ब्लड कर रहे हैं या ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन कर रहे हैं। उसके लिए हम बोलते हैं कि आपको हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर का मतलब पता होना चाहिए, जो लास्ट टाइम बताया भी था कि हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर इज ड्यू टू द वॉल्यूम, ठीक है, वॉल्यूम ऑफ ब्लड, वॉल्यूम ऑफ वाटर व्हिच इज प्रेजेंट इन द ब्लड। योर osmotic pressure, it is because of the solute, the salts, the proteins which are present in the blood. Likewise, capsular hydrostatic pressure, जो आपके Bowman's capsule के अंदर सामान है, volume है, fluid है, उसका जो pressure लग रहा है कि वो क्या चाह रहा है कि पानी किस तरफ move करे या fluid किस तरफ move करे, वो तीनों pressures हमें decide करने में help करते हैं कि what is going to be the direction of the net filtration pressure, which is decided. Can you appreciate? Net filtration pressure is downwards from the Bowman's capsule into the PCT. ये आपका PCT का opening है कि इसके अंदर जाएगा. And what is that pressure? It is 10 mmHg, which is calculated as a difference of 55, the hydrostatic pressure minus the colloidal osmotic pressure of blood and the capsular hydrostatic pressure about 15. तो हमारे पास 55 माइनस 45 अप्रोक्सीमेटली 10 mmHg का प्रेशर फील होता है, जो आपका नेट फिल्ट्रेशन प्रेशर है, रिस्पॉन्सिबल फॉर फिल्ट्रेशन ऑफ ब्लड फ्रॉम द Bowman's कैप्सूल इनटू द पीसीटी। तो जो फर्स्ट स्टेप ऑफ यूरिन फॉर्मेशन है आपका अल्ट्रा फिल्ट्रेशन, कौन कर रहा है, कैसे हो रहा है, कौन से सेल्स इन्वॉल्व है, कौन सा प्रेशर इन्वॉल्व है, किस डायरेक्शन में कौन सा प्रेशर लगता है, कैसे वो फ्लूइड फ्लो करता है, कहाँ जाता है, वो सब हो गया। Now what you need to know is कि rate क्या होता है, glomerular filtration rate, what is it per minute per day, specifically mentioned in NCERT कि आपका जो glomerular filtration rate है, अगर हम उसको per day के हिसाब से देखें तो वो 180 liters per day है, but 180 liter urine तो हम pass नहीं करते, 180 liter of blood हम filter करते हैं एक दिन में, but क्या इतना ही urine pass करते हैं? नहीं, यूरिन तो मात्र 1 लीटर करते, ठीक है,
तो ये जो 180 लीटर्स पर डे है ये बाकी बाकी कहाँ जाता है, 1 लीटर की बजाय 179 कहाँ जाता है? तो बोलते हैं कि रेस्ट ऑल इज रीअब्सॉर्ब्ड, राइट, ओनली 180 लीटर इज द फिल्टरिंग पार्ट, ये काम कर रहा है पर उतना यूरिन नहीं बना रहा है, यूरिन तो सिर्फ 1 या 1.5 लीटर ही बनता है, बाकी सारा जो ब्लड का सामान है वो रीअब्सॉर्ब हो जाता है वापस किडनी के अंदर। वो आपका रीनल टिब्यूल्स, क्या फ्लो है आपके रीनल टिब्यूल्स का? पीसीटी, डीसीटी, कलेक्टिंग डक्ट, माइनर कैलाइस, मेजर कैलाइस, यूरेटर, यूरिनरी ब्लैडर, यूरेथ्रा, आउटसाइड। तो अगर कुछ बोमैन कैप्सूल से निकल के पीसीटी में आ गया, ठीक है, तो फिर वो लूपर फेनले, डीसीटी, कलेक्टिंग डक्ट, माइनर कैलाइस, मेजर कैलाइस, यूरेटर, यूरिनरी ब्लैडर, यूरेथ्रा से बाहर ही जाएगा, वो यूरिन ही बनेगा अल्टीमेटली। इफ इट इज अ फिल्ट्रेट इट विल कन्वर्ट इनटू यूरिन। तो सारा का सारा जो फिल्ट्रेट है वो यूरिन नहीं बनता, उसमें से बहुत सारा सामान अब्सॉर्ब कर लिया जाता है, ट्यूब्यूल से वापस छीन लिया जाता है, जिसको हम बोलते हैं ट्यूबुलर रीअब्सॉर्प्शन, कि भैया ये हमें बाहर नहीं भेज रहा, माइनर मेजर के लाइस में, यूरेटर यूरेथ्रा से हमें बाहर नहीं भेजना, ये हमें वापस चाहिए, तो वहां से छीन लिया जाता है। कौन छीनता है, कैसे छीनता है और फिर वो अल्टीमेटली कहाँ जाता है, इस छीनने के प्रोसेस को बोलते हैं हमने ट्यूब्यूल से बाहर निकाल लिया, फ्रॉम ट्यूब्यूल्स, इसको हम बोलते हैं ट्यूबुलर रीअब्सॉर्प्शन। जाता कहाँ है स्पेसिफिकली, जब स्ट्रक्चर ऑफ नेफ्रॉन बताया गया है उसके अंदर ये चीज दिखाई गई है कि नेफ्रॉन के जो ट्यूब्यूल्स हैं उनके आसपास ये ब्लड कैपिलरीज होती हैं, जिनको हम बोलते हैं पेरी ट्यूबुलर कैपिलरीज, दीज कैपिलरीज आर योर पेरी ट्यूबुलर कैपिलरीज। ये पेरी ट्यूबुलर कैपिलरीज के अंदर सामान डाला जाता है, कि ठीक है टिब्यूल से निकाला और फिर इनमें डाल दिया, और ये कैपिलरीज फिर देंगी आपके वेन्स को और फिर वेन्स डालेंगे बैक टू सर्कुलेशन। सो दिस इज व्हाट इज द प्रोसेस ऑफ रीअब्सॉर्प्शन, कि टिब्यूल से निकाला, कैपिलरीज को दिया, फिर कैपिलरीज अपना नेटवर्क बनाएंगी, वेन को देंगी, वेन वापस सर्कुलेशन में डालेगा, तो जो हमने ब्लड लेकर आए थे वो वापस हमने वेन को दे दिया, वो हार्ट को दे देगा, सारा सामान हम बाहर एक्सक्रीट नहीं कर रहे हैं, ठीक है। दिस इज हाउ ट्यूबुलर रीअब्सॉर्प्शन हैपेंस, फ्रॉम द ट्यूब्यूल टू द ब्लड कैपिलरी, एंड इट डज नॉट हैपन डायरेक्टली। बीच में आपका ये वाली जगह भी आ रही है जहां से मैं एरो घुमा के लेकर आई हूँ, इसको हम बोलते हैं मेड्यूला, दिस इज योर मेड्यूला जहां पे आपका लूप ऑफ हेनले है। तो पहले आपकी ट्यूब्यूल से मेड्यूला में जाता है, फिर मेड्यूला से आपका डायरेक्ट कैपिलरी के अंदर जाते हैं, ठीक है। सो ऑलवेज वी हैव अ मिडिल मैन जो आपके ब्लड वेसल से कम्युनिकेट करके सामान देता है, ठीक। व्हाई एम आई टॉकिंग अबाउट मेडुला, बिकॉज मेडुला का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है इन एक्सचेंज ऑफ सब्सटेंसेस फ्रॉम द किडनी टू द नेफ्रॉन, अंदर जाके फिर वापस यूरिन में निकालने के लिए, या फिर उसमें से सामान निकाल के ब्लड को देने के लिए। दिस मेडुला कंसेंट्रेशन, रोल ऑफ मेडुला इज वेरी इंपॉर्टेंट, क्लियर है। तो हमारा अभी तक अल्ट्रा फिल्ट्रेशन क्लियर हो गया, प्रेशर क्लियर हो गया, यूनिट्स क्लियर हो गए, रेट क्लियर हो गया, पर मिनट का रेट आ जाए तो वो भी आपको मालूम होना चाहिए, इट इज 125 ml पर मिनट। प्लस अगर कोई पूछ ले कि व्हाट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर रेगुलेशन ऑफ ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट, तो आपका जक्स्टा ग्लोमेरुलर एपरेटस, जो जी ए है आपका, जे जी ए, एक जंबल की तरह लगता है मुझे ये, इट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर रेगुलेटिंग ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट, स्पेशली मेंशन है, तो आपको आना चाहिए कि अगर एक पर्टिकुलर चीज पूछी है कि कौन ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट को कंट्रोल कर रहा है, तो आपका जक्स्टा ग्लोमेरुलर एपरेटस है जो कि ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट, ब्लड फ्लो को रेगुलेट कर सकता है और ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट को रेगुलेट कर सकता है, बढ़ा सकता है, घटा सकता है, बैक टू नॉर्मल लेकर आ सकता है, ठीक है। वी विल स्टडी इट व्हेन वी स्टडी रेगुलेशन ऑफ किडनी फंक्शन। चले आगे। अब ये ट्यूबुलर रीअब्सॉर्प्शन जब करी जाती है तो क्या क्या सामान उठाया जाता है फ्रॉम द ट्यूब्यूल्स, तो हम बोलते हैं कि हम जितने भी इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट्स हैं, हमारा सोडियम, हमारा ग्लूकोज, हमारे सीएल आयंस, हमारे बाइकार्बोनेट आयंस, जितने भी इंपॉर्टेंट चीजें हैं, पानी, इन सबको हम वापस उठा लेते हैं, क्या तो फिल्टर होना था तो चला गया, ये हमें वापस चाहिए, हमारे काम की चीज है, इसको नहीं बाहर भेज सकते यूरिन में। तो ये जो अब्सॉर्प्शन है, एक तो मालूम होनी चाहिए आपको कि कहाँ पे क्या चीज अब्सॉर्ब हो रही है, किस प्रोसेस से अब्सॉर्ब हो रही है, एक्टिवली हो रही है या पैसिवली हो रही है, ठीक है।
इनका मैक्सिमम परसेंटेज ऑफ अब्सॉर्प्शन किस पार्ट ऑफ नेफ्रॉन में हो रहा है, इसी के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन आते हैं। ठीक, तो मैक्सिमम ट्यूबुलर रीअब्सॉर्प्शन 70% ऑफ द इलेक्ट्रोलाइट एंड वाटर रीअब्सॉर्प्शन occurs in your proximal convoluted tubule, जो first part है ना आपका PCT, Bowman's capsule के पास, उसमें आपका maximum reabsorption हो जाता है, sodium का भी, glucose का भी, amino acids का भी, water का भी, सारे electrolytes का, सब का आपका reabsorption हो जाता है maximum in proximal convoluted tubule। क्यों हो जाता है maximum absorption? क्योंकि उसके पास maximum surface area है। क्यों है उसके पास maximum surface area? Because it is lined by an epithelium which has extra surface area because of extensions of the epithelium, जिसको हम बोलते हैं brush bordered epithelium, आपका cuboidal finger like villi है उसके पास, जिसकी वजह से उसका सरफेस एरिया ज्यादा है, absorption ज्यादा है, इसलिए 70-80% absorption वहां हो जाती है। तो अगर आपको structure मालूम है, anatomy मालूम है, तो वो क्या function perform कर रहा है, अब आप अच्छे से समझ सकते हो कि वो मैक्सिमम अब्सॉर्प्शन कर रहा है क्योंकि उसके पास ऐसी एनाटॉमी है, उसके पास ब्रश बॉर्डर्ड एपिथेलियम है कि वहां पे मैक्सिमम अब्सॉर्प्शन हो रहा है। तो अब ये दोनों चीजें लिंक हो गई, अब इसमें से किसी पे भी क्वेश्चन आएगा यू शुड बी एबल टू सॉल्व कि व्हाट टाइप ऑफ एपिथेलियम इज प्रेजेंट इन पीसीटी, क्योंकि उसमें मैक्सिमम अब्सॉर्प्शन है। भले तुमको नहीं भी आता, याद नहीं है, तो तुम एटलीस्ट रिलेट करके आंसर तो निकाल सकते हो कि अब्सॉर्प्शन एरिया किसका ज्यादा होता है, जिसके पास सरफेस एरिया ज्यादा होता है, किसका सरफेस एरिया ज्यादा होता है, कौन से एपिथेलियम होता है जो विलाय वाला होता है, फिंगर प्रोजेक्शंस वाला होता है, उसको ब्रश बॉर्डर्ड बोलते हैं। इवन इफ यू डोंट नो द आंसर, यू कैन रिलेट एंड यू कैन कनेक्ट एन आंसर इफ यू नो द फंक्शन एंड लोकेशन। ये मैं आपको समझाना चाह रही हूँ कि जरूरी नहीं है बायो में हर चीज रटी हुई हमेशा याद हो, आप उसको घुमाकर अपना कॉन्सेप्ट लगाकर भी आंसर निकाल सकते हो, आपको ये टेक्निक भी आनी चाहिए। ठीक है, कमिंग टू, अब मेरी क्या क्या चीजें अब्सॉर्ब हो रही है बाय व्हाट मैकेनिज्म, जितने भी पोलर हैं, पोलर चीजें आपकी सेल मेम्ब्रेन को क्रॉस करने में दिक्कत होती है क्योंकि हमारी सेल मेम्ब्रेन नॉन पोलर है, लिपिड है, तो मैक्सिमम पोलर चीजें एक्टिवली अब्सॉर्ब होती है, जैसे कि आयन हो गए, जैसे कि ग्लूकोज हो गया, जैसे कि अमीनो एसिड हो गया, इन सबका एक्टिव अब्सॉर्प्शन होता है। ठीक है, सॉल्ट और आपकी ये जो न्यूट्रिएंट्स है, पानी ऑन द अदर हैंड इज ऑलवेज पैसिवली अब्सॉर्ब्ड, वो आपका खींचा चला आ जाता है बिकॉज ऑफ प्रेशर डिफरेंस आप कह लो या फिर ऑस्मोलैरिटी कह लो, डिफ्यूजेस इनसाइड, जिस डायरेक्शन में सॉल्ट जाएगा उसी डायरेक्शन में आपका पानी भी चला जाएगा, बाय पैसिव अब्सॉर्प्शन इट इज टेकन बैक इनटू द ब्लड सर्कुलेशन। ठीक है, अब क्वेश्चन आता है कि अगर हमने कुछ सामान लिया है, लाइफ इज ऑल अबाउट गिव एंड टेक, है ना, हमारी रीनल ट्यूब्यूल कहती है तुमने तो जो तुम्हें सामान चाहिए था तुमने ले लिया, मुझे क्या मिलेगा इसके बदले में, मेरे को भी तो कुछ कमीशन चाहिए। तो फिर वो ब्लड बोलते कि अच्छा ठीक है, मेरे पास कुछ फालतू सामान है वो तू रख ले, वो एक्सक्रीट करना था, गया नहीं वहां पर, इतनी फिल्ट्रेशन स्पेस नहीं थी कि मैं चला जाऊं, तो वो जो एक्स्ट्रा सामान होता है जो हमारी बॉडी के लिए वेस्ट है उसको वो फिर कहते कि अच्छा ठीक है, ब्लड कहता तू ले, रीनल ट्यूब्यूल तू भी खुश रहे तेरे को दिया। तो जो ब्लड रीनल ट्यूब्यूल्स के अंदर सामान डालता है उसको हम बोलते हैं ट्यूबुलर सिक्रीशन, कि मेरे किसी काम का नहीं है, कुछ लिया है तो कुछ देना भी पड़ेगा। तो जब ब्लड देता है वो क्या देता है, पोटेशियम आयंस, हाइड्रोजन आयंस, आपकी यूरिया, ये सारी चीजें सिक्रीट करी जाती हैं इनटू द रीनल ट्यूब्यूल्स। तो अगर कभी पूछ लिया जाए कि किस किस सब्सटेंस की सिक्रीशन होती है, एच प्लस आयंस की, पोटेशियम आयंस की और अमोनिया, जो आपका नाइट्रोजनस वेस्ट है, उनकी सिक्रीशन करी जाती है इनटू द रीनल ट्यूब्यूल्स। तो कभी भी अगर क्वेश्चन आ जाए कि ये रीअब्सॉर्ब हो रहा है किसी ऑप्शन में आ जाए तो वो 100% गलत है, क्योंकि पोटेशियम आयन, हाइड्रोजन आयन और अमोनियम आयन, इनकी हमेशा सिक्रीशन नहीं होती, बॉडी उसे रखना नहीं चाहता, अमोनिया तो बहुत टॉक्सिक है, क्यों रखेगा उसमें। ठीक है, तो इन सबको सिक्रीट किया जाता है। इज दिस थिंग अंडरस्टूड? वी हैव टू नो where each of this absorption and secretion is taking place. ये जो डायग्राम है NCERT का, perfect explanation है कि आपकी पोटेशियम आयंस और आपके हाइड्रोजन आयंस, अमोनियम आयंस, यहाँ पे एरो गलत दिया हुआ है, इट शुड बी इन दिस डायरेक्शन, ये ट्यूब में डाला जाता है, पोटेशियम, हाइड्रोजन, अमोनिया, ये सब ट्यूब के अंदर डाले जाते हैं, रीनल ट्यूब्यूल्स के अंदर डाला जाते हैं, दिस इज ट्यूबुलर सिक्रीशन।
क्या क्या बाहर निकाल लिया जाता है कि हमें ब्लड को वापस देना है, इस फिल्टरेट्स में से बाइकार्बोनेट निकाल लिया गया, NaCl निकाल लिया गया, पानी निकाल लिया गया, ग्लूकोस अमीनो एसिड्स निकाल लिए गए. दिस इज ट्यूबुलर रीअब्सॉर्प्शन. ब्लू इज रीअब्सॉर्प्शन. वी आर टेकिंग स्टफ फ्रॉम द रीनल टिब्यूल इनटू द ब्लड. पहले मेडुला में डालते हैं, फिर मेडुला से पेरिट्यूबुलर कैपिलरीज में डाल देते हैं. ठीक है. रेड इज योर ट्यूबुलर सिक्रीशन. जो सामान ब्लड के रहे, अच्छा ठीक है, गिव एंड टेक है, तेरे से मैंने कुछ लिया तो तुझे देके भी जाऊंगा, हम कुछ लेते तो देके भी जाते हैं. हाइड्रोजन आयन, अमोनियम आयन, पोटेशियम आयन, ये सब वो ट्यूब्स के अंदर डाल देगा कि ठीक है मेरे काम का नहीं है ब्लड के, इसको दे दो मेरे के जाए. राइट. ऑलवेज रिमेंबर व्हाट इज अब्सॉर्प्शन. ट्यूब्स, रीनल टिब्यूल्स, आपका जो नेफ्रॉन है उससे सामान जब ले लिया जाता है फ्रॉम द रीनल टिब्यूल्स ऑफ नेफ्रॉन इन टू ब्लड, दैट इज अब्सॉर्प्शन. एंड वेन यू गिव stuff or amount of substances from blood into the renal tubules, तो वो secretion है. Secretion is always into tubules. ये words होंगे. Absorption is always from tubules. Very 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 important. बच्चों को इसमें बहुत confusion होता है. Please understand, it's a very simple phenomena. जब अगर कोई सामान चल रहा है रीनल टिब्यूल्स में से, उसको निकाल के हमने ब्लड कैपिलरी में डाल दिया, जैसे कि आपके सोडियम आयन, अमीनो एसिड और ग्लूकोस, उसको हम बोलते हैं रीअब्सॉर्प्शन. समझ में आया कैसे किया? ठीक है. एंड व्हेन वी पुट स्टफ, दिस इज रीअब्सॉर्प्शन शोन. जो आपका लूप ऑफ हेनले से हो रहा है, ये ब्लू मॉलिक्यूल्स आपके वॉटर मॉलिक्यूल्स है. कैन यू सी? ये वाटर मॉलिक्यूल्स आपके कलेक्टिंग डक्ट से भी बाहर आते हैं इन द लेटर ऑफ द वीडियो, कि सारा का सारा वाटर रीअब्सॉर्ब कर लिया जा रहा है. हमें वाटर कंजर्व करना है, हम वाटर छोड़ना नहीं चाहते, उसको हम एक्सक्रीट नहीं करना चाहते, तो हम उसको उठा लेते हैं. और जब हम इसको अब्सॉर्ब करते हैं तो हम कहाँ डालते हैं? ये जो पेरिट्यूबुलर कैपिलरीज है जो इसके आसपास रन कर रही है. ठीक है. दिस इज ट्यूबुलर सीक्रीशन. When the blood capillaries put stuff into the renal tubules, you can appreciate the arrow. A blood capillary se saman ja raha hai into the renal tubules. This is tubular secretion. Kai baar sirf bole hue shabd samajh nahi aate until you see it. So please, I have created a collection of these images and videos only for your better understanding. ठीक है जी. तो थ्री स्टेप्स ऑफ यूरिन फॉर्मेशन समझ में आ गए, क्या उठाया जाता है, क्या डाला जाता है. नाउ ये एक पर्टिकुलर कंसेंट्रेशन में किया जाता है, पर्टिकुलर तरीके से किया जाता है. कहीं पे कोई पार्ट किसी चीज के लिए परमिएबल है, कहीं पे कोई पार्ट किसी चीज के लिए परमिएबल है. कोई एक्टिवली काम करता है, कोई पैसिवली काम करता है. अब ये जो निक्स एंड पॉइंट्स है इनको देखते हैं. ठीक है. और कहां कहां इनको हमने एनसीईआरटी में मेंशन किया गया है ये देखते हैं. वो बोलते हैं अब हमें ये तो मालूम है कि थ्री स्टेप से यूरिन फॉर्मेशन में पहले फिल्टरेशन करी जाएगी, रीअब्सॉर्प्शन करी जाएगी, कि जो फालतू सामान चला गया उसको वापस ले ले ब्लड के. गया मुझसे तो गलती हो गई, मैं दे तो आया सामान, अब वापस चाहिए, तो वो रीअब्सॉर्ब कर लेता है. और अब उसके चक्कर में मुझे देना भी पड़ा, तो जो मेरा वेस्ट था वो मैंने दे दिया, सिक्रीशन कर दिया. तीन स्टेप्स में यूरिन बनाते हैं. ठीक है. नाउ यू हैव टू नो दैट एट विच पार्ट वॉट इज डन. तो हमें पीसीटी का पता है कि मैक्सिमम रीअब्सॉर्प्शन होती है, जो हमारे पोलर मॉलिक्यूल्स हैं उनकी एक्टिवली होती है, वाटर की पैसिवली होती है, क्योंकि उसके पास ब्रश बॉर्डर एपिथेलियम है. लूप ऑफ हेनले की बड़ी इंपॉर्टेंट बात उन्होंने बोली है कि जो हेयरपिन लूप है इसके दो पार्ट्स हैं, एक नीचे जाने वाला और एक ऊपर जाने वाला. नीचे जाने वाले को ये डिसेंडिंग बोलते हैं, ऊपर जाने वाले को ये असेंडिंग बोलते हैं. और इन दोनों पार्ट्स की अपनी अपनी एक अलग स्पेसिफिक फीचर है. वो ये बोलते हैं कि जो डिसेंडिंग पार्ट है उसके थ्रू आयंस नहीं मूव कर सकते, इट इज इम्परमिएबल टू आयंस. और जो असेंडिंग पार्ट है इट इज इम्परमिएबल टू वाटर. तो दोनों किसी एक चीज को पास होने नहीं देते. डिसेंडिंग आयंस को नहीं जाने देता या आने देता, और जो असेंडिंग है वो पानी को आने जाने नहीं देता. जबकि उल्टा काम दोनों करते हैं. जो आपका डिसेंडिंग है
उससे पानी बाहर जाता है मजे से, धड़ल्ले से बाहर जाता है, और जो असेंडिंग है उससे सॉल्ट जाता है। कैसे जाता है? प्लस वन, सॉरी। दिस सॉल्ट इज एक्टिवली पंप, इसके पास एक्टिव पंप होते हैं इसकी मेम्ब्रेन में, जो सॉल्ट Na आयन्स जो है, सॉल्ट माने सम सोल्यूट पॉजिटिव आयन, जो आपकी सोडियम आयन है इसको एक्टिवली पंप कर सकता है, एनर्जी लगाकर अपने रीनल ट्यूब्यूल से बाहर निकाल सकता है। इसके पास ये कैपेबिलिटी है, ये चाहे तो भेज सकता है और ये भेजता भी है, एंड उसका रीजन भी है कि वो क्यों भेजता है, वी विल रीड इट। बट अभी के लिए फिलहाल यू शुड नो दैट यस, इट कैन सेंड आयन्स आउटसाइड, बट इफ इट इज गोइंग टू सेंड आयन्स आउटसाइड इट इज गोइंग टू यूज एनर्जी एंड इट इज एन एक्टिव पंप। एंड जो डिसेंडिंग लिम है वो वाटर भेज सकता है, वो पैसिवली वाटर डिफ्यूज कर देता है कि जहां पे लगता है कि सॉल्ट कंसेंट्रेशन बाहर ज्यादा है तो जो रीनल ट्यूब्यूल्स है वो पानी छोड़ देती है, पानी बाहर चला जाता है, बट सिर्फ डिसेंडिंग लिम और लूप ऑफ हेनले से, असेंडिंग से नहीं। स्टार क्वेश्चन मार्क, फैक्ट पर क्वेश्चन आ सकते हैं, कौन सा लिम परमिएबल है, कौन सा इनपरमिएबल है, किस चीज को इनपरमिएबल है। सो प्लीज रिमेंबर ऑपोजिट है दोनों का काम, अगर डिसेंडिंग आयन को इनपरमिएबल है तो पानी को जाने देता है, असेंडिंग सॉल्ट Na प्लस को एक्टिवली पंप करता है तो वो पानी को आने जाने देता नहीं है। दीज थिंग्स आर वेरी इंपॉर्टेंट, वाई? बिकॉज जब ये ऐसा सिलेक्टिव मूवमेंट ऑफ आयन्स एंड वाटर करते हैं, ये इस तरीके से कंसेंट्रेशन ऑफ दिस फिल्टरेट करते हैं, ये जो हमने फिल्टर करके फिल्टरेट बनाया है ब्लड को फिल्टर करके, जिसको हम फिल्टरेट को अब यूरिन बनाने वाले हैं, इस फिल्टरेट की कंसेंट्रेशन इस ही एनाटॉमिकल फंक्शन के ऊपर है कि एक चीज पानी को छोड़ेगी और दूसरी चीज सॉल्ट को छोड़ेगी, इस ही एनाटॉमी और फंक्शनिंग को झोलमाल करके इन्होंने अपने यूरिन को कंसेंट्रेट करना सीखा और बनाया और हमें हेल्प किया इन कंजर्वेशन ऑफ वाटर। एंड ये अकेले सब कुछ नहीं करते, ये दे डू इट विद द हेल्प ऑफ द पेरिटिबुलर कैपिलरीज जो इस लूप ऑफ हेनले के आसपास है, एंड स्पेसिफिकली जो लूप ऑफ हेनले के आसपास वाली पेरिटिबुलर कैपिलरीज होती है बेटा, उनको हम बोलते हैं वासा रेक्टा, यहाँ पे लेबल्ड भी है कि जो पेरिटिबुलर कैपिलरीज ये लूप ऑफ हेनले के आजू बाजू है इनको हम वासा रेक्टा बोलते हैं। तो लूप ऑफ हेनले और वासा रेक्टा दोनों मिलकर आपके यूरिन को कंसेंट्रेटेड बनाते हैं, आपके फिल्टरेट को कंसेंट्रेट करते हैं और वॉटर को रीअब्सॉर्ब करते हैं। कैसे करते हैं ये? दिस मैकेनिज्म इज कॉल्ड काउंटर करंट मैकेनिज्म। व्हाई काउंटर करंट? बिकॉज अब जो फिल्टरेट आपका मूव कर रहा है लूप ऑफ हेनले में, उसकी डायरेक्शन है मूवमेंट की इस तरह से कि पहले वो डिसेंडिंग लिम में आता है, फिर वो ऊपर घूमता है, फिर वो असेंडिंग लिम में जाता है। एंड ये जो पेरिट्यूबुलर कैपिलरीज है जो इसके आसपास घूम रही है, जो इससे सामान लेंगी, उनके अंदर जो फ्लो है फ्लूइड का वो उल्टा है, वो ऐसे जा रहे हैं, ठीक है? ये तो आजू बाजू वाली है। अगर मैं वर्टिकल सेक्शन में ड्रॉ करूं तो आई कैन से कि ये पेरिट्यूबुलर कैपिलरी ऐसे चल रही है इसके चारों तरफ, एंड उसके अंदर जो फ्लो ऑफ ब्लड है इट इज इन द ऑपोजिट डायरेक्शन, वो ऐसे मूव कर रहे हैं। क्यों ऐसे मूव कर रहे हैं? क्योंकि वो ऊपर वाले एफरेंट और इफरेंट आर्टेरियल से आ रहे हैं, यहां से आ रहा था तो यहाँ पे जा रहा है, फिर वो यहाँ जाएगा, फिर वो यहाँ जाएगा, फिर वो यहाँ जाएगा, एंड फाइनली वो ऊपर की तरफ मूव करेगा। इसलिए द डायरेक्शन इज ऑपोजिट, जिसको हम बोलते हैं काउंटर करंट, ऑपोजिट फ्लो है। इस ऑपोजिट फ्लो को यूज किया जाता है पानी को यहां से बाहर निकाल के, यहां से बाहर निकाल के आपके ब्लड कैपिलरीज में डालने के लिए। कैसे किया जाता है? बड़ा सिंपल सा एक लॉजिक है, आप बात को समझना कि बॉडी के अंदर जितने भी फ्लूइड्स हैं, बॉडी को एक बोल दिया जाता है कि तुम्हारी ब्लड की ऑस्मोलर कंसेंट्रेशन है 300 mmol/L, ठीक है? तो तुम्हें हर जगह को इसी कंसेंट्रेशन पे मेंटेन करके रखना है। तो जहां पर भी सॉल्ट कंसेंट्रेशन ज्यादा या कम होती है तो हमारा पानी और सॉल्ट आजू बाजू मूव करके उसको 300-300 कर देता है, हर जगह सब कुछ सेम कंसेंट्रेशन का होना चाहिए। तो जब आपका सॉल्यूट या जो फ्लूइड है या फिल्टरेट है, जब आप लूप ऑफ हेनले में मूव करता है ऐसा मान के चलो, वो भी 300 ml,
तो वो यहाँ भी 300 ml है, वो यहाँ भी 300 ml, हर जगह 300 ml है, और वो यहाँ पे बीच में भी 300 ml, क्योंकि हमारा जो कनेक्टिव टिश्यू है उसकी कंसेंट्रेशन भी 300 ही होगी. तो मान के चलो सब कुछ ऐसी ही कंसेंट्रेशन का होता है, और अगर सब कुछ आइसो ऑस्मोटिक रहा तो नो नेट मूवमेंट ऑफ वाटर होगी, तो हम वाटर कंजर्व कैसे करेंगे? ये तो भाईचारे के चक्कर में सारा पानी चला जाएगा यूरिन के अंदर. अब मैं क्या करूं? हाउ एम आई सपोज टू गेट दिस वाटर बैक फ्रॉम दीज टिब्यूल्स? अगर ये सेम कंसेंट्रेशन में रहा तो पानी आएगा नहीं, नो नेट मूवमेंट होगी, तो कंसेंट्रेशन तो बढ़ानी पड़ेगी, कहीं ना कहीं तो आगे पीछे करना पड़ेगा कि पानी की मूवमेंट हो. ऐसा करने के लिए जब यहाँ तक पहुंच जाता है पानी, अब लगता है अब तो अगला डीसीटी में जाने वाला है, और डीसीटी के बाद कलेक्टिंग डक्ट से सीधा बाहर ही चला जाएगा, पानी को रोको. तो ये जो आपका असेंडिंग लिम्ब है, ये कहता है रुको मैं कुछ करता हूँ, ऐसे तो मैं पानी को जाने नहीं दूंगा, मैं काम करता हूँ, मेरे पास सोडियम आयन्स को एक्टिवली पंप करने की ताकत है. मैं क्या करता हूँ, सोडियम आयन्स अपने बाहर निकाल देता हूँ, यहाँ पर सोडियम आयन्स भेज देता हूँ, और जब मैं यहाँ पर सोडियम आयन्स भेजूंगा तो ये जो पेरिट्यूबुलर कैपिलरी है ये तो इधर जा रही है, ये सोडियम आयन्स उठा के ले जाएगी इधर, इसको ले जाने दो इधर सोडियम आयन्स, और जब यहाँ पर सोडियम आयन्स आएंगे तो मेरा जो रिलेटिव मेडुला का कंसेंट्रेशन है, या आप ऐसा मान के चलो कि जब मैं सोडियम आयन्स को बाहर निकालूंगा तो जो मेरा मेडुला है वो हाइपर कॉन्सेंट्रेटेड हो जाएगा. ये बाहर सब मेडुला है, ये भी मेडुला है, ये भी मेडुला है, ये भी मेडुला है, जितना भी सामान आसपास है रीनल टिब्यूल्स की, जो कनेक्टिव टिश्यू है वो रीनल मेडुला है. जब सोडियम बाहर जाएगा तो मेडुला की कंसेंट्रेशन क्या होगी, बढ़ जाएगी, तो हम बोलते हैं मेडुलरी इंटरस्टीशियल कंसेंट्रेशन इंक्रीज हो जाएगी जब आपका असेंडिंग लिम्ब ऑफ लूप ऑफ हेनले सोडियम को बाहर एक्टिवली पंप करेगा. क्यों कर रहे हैं असेंडिंग लिम्ब ऑफ लूप ऑफ हेनले सोडियम को एक्टिवली पंप बाहर? क्योंकि बाय लॉ तो हमारी बॉडी के अंदर सारे फ्लूइड्स आइसो ऑस्मोलर है, सब कुछ 300 300 अगर रहेगा तो क्या होगा, पानी की तो कोई नेट मूवमेंट होगी नहीं, पानी लूज हो जाएगा, जो हम करना नहीं चाहते. तो इसीलिए यहां से हम सोडियम बाहर निकालते हैं असेंडिंग लिम्ब ऑफ लूप ऑफ हेनले से, इस डायरेक्शन में दिखाओ, इस डायरेक्शन में दिखाओ, जा तो मेडुला में ही रहा है ना, सब मेडुला ही है. तो जब सोडियम बाहर जाता है तो अब बाहर 300 तो रहेगा नहीं, थोड़ा सा तो बढ़ जाएगा, कितना बढ़ता है और कितनी कैपेसिटी है, दिस इज व्हाट यू आर सपोज टू नो. ये जो आपके एक्टिव पंप्स होते हैं इनके पास इतनी कैपेसिटी होती है कि ये इतना सोडियम पंप कर सकते हैं कि ये 200 मिली ऑस्मोल का कंसेंट्रेशन डिफरेंट क्रिएट कर सकते हैं, बस उससे ज्यादा नहीं. दिस इज व्हाट यू नीड टू अंडरस्टैंड कि व्हेनेवर सोडियम पंप्स पुश सोडियम आउटसाइड, वो कितना सोडियम पुश कर सकते हैं एट वंस, वो उतना कर सकते हैं कि 200 मिली ऑस्मोल की कंसेंट्रेशन का डिफरेंस आ जाए. सो दिस इज व्हाट दे डू कि हमें 200 मिली ऑस्मोल की कंसेंट्रेशन डिफरेंस लेके आनी है ताकि पानी हम कर ले. तो दे पंप सोडियम आउटसाइड कि ठीक है मैं अंदर खुद 200 हो जाऊंगा, बाहर 400 हो जाएगा, तो ये कंसेंट्रेशन अगर डिफरेंस आ जाएगा तो अब जब बाहर 400 हो गया, सी व्हाट इज हैपनिंग, व्हेन इट बिकम्स 400 दैट मींस मेडुला इज नाउ कंसेंट्रेटेड. नाउ व्हेन मेडुला बिकम्स कंसेंट्रेटेड तो मेडुला के आसपास जितना भी सामान है वो वहां से पानी खींचना शुरू करेगा, मैं तो कंसेंट्रेटेड हो गया मुझे पानी चाहिए, फिर वो ऑस्मोटिकली पानी छीनता है. ये लॉजिक है कि क्यों हम सोडियम को बाहर पंप करते हैं, ताकि मेडुला कंसेंट्रेटेड हो जाए. जब मेडुला कंसेंट्रेटेड हो जाएगा तो फिर वो बाकी जगहों से पानी को छीनेगा और हम पानी को कंजर्व कर पाएंगे. ठीक है, अब प्रॉब्लम यह आती है कि ये सब कुछ तो हम स्टेशनरी देख रहे हैं, ऐसे थोड़ी होता है, पानी तो चलता रहता है, फ्लूइड तो हमारे रीनल टिब्यूल्स में भी चलता रहता है और फ्लूइड हमारे ब्लड में भी चलता रहता है. अब चलते चलते ये 200 मिली ऑस्मोल की कंसेंट्रेशन ये कैसे मेंटेन करते हैं, दिस इज हाउ इट हैपेंस. कंसेंट्रेशन होती जा रही है, अगर नीचे वाला ऊपर जा रहा है तो फिर से दोबारा से 200 ml का कंसेंट्रेशन पंप करते हैं, और ऐसा करते करते क्या हो जाता है कि वो 1200 मिली ऑस्मोलर कंसेंट्रेशन आ जाती है, कि जितनी बार फ्लूइड मूव करता है उतनी बार कंसेंट्रेशन डिफरेंस मेंटेन करने के लिए ऐसा सोडियम बाहर पंप करते करते वो 1200 मिली ऑस्मोल तक की कंसेंट्रेशन ले आते हैं एट द टिप ऑफ द हेयरपिन लूप. अगर हम यहाँ पर हेयरपिन लूप की कंसेंट्रेशन देखें तो अब वो 1200 मिली ऑस्मोल्स हो जाती है पर 100 ml ऑफ ब्लड. तो ये वाला जो कंसेंट्रेशन है ये हमारे लिए इसलिए इंपॉर्टेंट है कि अब इस कंसेंट्रेशन के इन्फ्लुएंस में
मैं पानी को रीअब्सॉर्ब कर सकती हूँ फ्रॉम द डिसेंडिंग लिम ऑफ लूप ऑफ हेनले. एंड ये पूरे कंसेंट्रेशन, पूरे मेडुला में इस कंसेंट्रेशन को बढ़ाने के लिए हमारे पास वासा रेक्टा क्या क्या रोल है, ये सोडियम उठा उठा के लेकर जाता है कि अच्छा ठीक है मेडुला में इंटरस्टिशियम में सोडियम ज्यादा है, इसको उठा उठा के लेकर जाते हैं कि ठीक है इसको मैं उधर भी लेकर जाता हूँ, मल्टीप्लाई करता हूँ सोडियम यहाँ से उठाता हूँ उधर वाली साइड पे लेकर जाता हूँ और सोडियम हो जाएगा. तो ये हमारा मल्टीप्लायर मैकेनिज्म करने का काम करते हैं कि ठीक है उठाया ले गया उठाया ले गया, तो सोडियम और ज्यादा कॉन्सेंट्रेट होता रहता है कि इतना ज्यादा है क्योंकि एक बार इफ वंस आई हैव पंप्ड आउटसाइड, मान लो मैंने 400 कंसेंट्रेशन कर दी, अगर ये 400 का 400 ही रहा तो दोबारा तो चेंज होगा नहीं होगा, इसको उठा के ले जाता हूँ ताकि अगली बार और आए, जब कैपिलरीज यहाँ से उठा के ले गई तो ये वापस से 300 हो गया तो फिर उसको और पंप करना पड़ता है. तो हर बार फ्लूइड आता है, हर बार सोडियम पंप होता है, ऐसा नहीं कि एक बार होगा उसको वहां से रीनल आपकी कैपिलरीज उठा के ले जाते हैं कि अगली बार इसको फिर मेहनत करने दो फिर मेहनत करने दो. तो एवरी टाइम द वासा रेक्टा पिक्स अप सोडियम एंड टेक्स इट अवे, एवरी टाइम आपका असेंडिंग लिम्ब ऑफ लूप ऑफ हेनले पंप्स इट अगेन, कि वो बार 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 सोडियम पंप करेगा, जितनी बार फ्लो करेगा उतनी बार पंप करेगा क्योंकि उतनी बार रीनल टिब्यूल्स उसको कैपिलरीज उसको उठा के ले जाएंगे. तो इसीलिए हम बोलते हैं कि क्या रोल है वासा रेक्टा का, वो कहते हैं एक ही बार क्यों सोडियम पंप करो, एक ही बार क्यों मेडुला की कंसेंट्रेशन इंक्रीज करो, तुम बार बार करो, मैं बार बार इसको उठा के लेके जाऊंगा तुम्हें बार बार करना पड़ेगा. तो जब वो बार बार करते हैं तो उसको बोलते हैं मल्टीप्लायर मैकेनिज्म, अगेन एंड अगेन एंड अगेन मल्टीपल टाइम्स यू हैव टू डू इट, व्हिच इज कॉल्ड काउंटर करंट मल्टीप्लायर मैकेनिज्म. बात समझ में आई कि व्हाट इज द रोल ऑफ वासा रेक्टा, why it picks up sodium, because it wants descending limb to keep on doing it, keep on concentrating the medulla so that we can take in water. And this is the flow, abhi the fast fast chal raha hai to samajh nahi aa raha, so this is the flow ki jab pehli baar aata hai to wo 200 ka concentration gradient maintain karte hain kyunki first time to sab kuch hypo isoosmotic hai, hai na, agar isoosmotic rahega to pani move nahi karega. ab hame pump karna hai sodium, kitna karenge ki 200 ka difference aa jaye, यहाँ 200 यहाँ 400, बट स्टेशनरी तो है नहीं, ये तो मूव कर जाएगा और ऊपर से आएगा 300, तो अब वापस से ऑस्मोलर हो गया, फिर से पंप करो, फिर वापस मूव करेगा, ऊपर से 300 आएगा, ये यहाँ चला जाएगा, फिर आइसो ऑस्मोलर, फिर से पंप करो, ठीक है. तो वो अगेन एंड अगेन एंड अगेन जो ये पंपिंग करते रहते हैं, ठीक है, क्योंकि वापस से तो सोडियम उठा के लेके जा रहा है, वापस से ऊपर से आपका ऑस्मोलर 300 ही आ रहा है. ऐसा करते करते हमारा इंटरस्टीशियल मेडुला हो जाता है 1200 मिली ऑस्मोल एट द टिप, ठीक है. दिस इज द मैकेनिज्म हाउ यू कंसेंट्रेट द रीनल मेडुला. एंड व्हाट इज द पर्पस ऑफ कंसेंट्रेटिंग द रीनल मेडुला, एज यू कंसेंट्रेट द रीनल मेडुला यू रीअब्सॉर्ब वाटर फ्रॉम द डिसेंडिंग लिम्ब ऑफ लूप ऑफ हेनले. ये जो डिसेंडिंग लिम्ब ऑफ लूप ऑफ हेनले है, अब यहां से आप पानी उठा लेते हो because of higher concentration of medulla, और फिर medulla से उठा के उसको दे देते हो to the renal capillaries. यहाँ पे वो चीज़ दिखाई हुई है कि आपका जो renal tubule है, आपका जो medulla है, उसकी concentration बढ़ने की वजह से पानी medulla में आता है और फिर medulla से कहाँ चला जाता है, into the blood capillary which is surrounding it, the peritubular capillary, and it is being taken away. फिर वहां से उसको ले जाते हैं और ब्लड सर्कुलेशन में डाल देते हैं. सो दिस इज हाउ बाय कंसेंट्रेटिंग द रीनल मेडुला पैसिव रीअब्सॉर्प्शन ऑफ वाटर लूप ऑफ हेनले इज रिस्पॉन्सिबल फॉर कंजर्वेशन ऑफ वाटर. तो मैं ये नहीं कहूंगी कि लूप ऑफ हेनले का प्राइमरी काम है मैक्सिमम रीअब्सॉर्प्शन ऑफ वाटर, लूप ऑफ हेनले का प्राइमरी काम है कंसेंट्रेशन ऑफ द रीनल मेडुला. जब वो रीनल मेडुला को कंसेंट्रेट करता है तो पानी पैसिवली अब्सॉर्ब होकर चला जाता है. And this is done to concentrate the urine. And not just the loop of Henle is responsible for concentration of urine. The collecting duct, the DCT, are also responsible for concentration of urine. How? वहाँ पर भी active reabsorption of sodium होती है, जो कि passively पानी को reabsorb करता है. But यहाँ पर role hormones का होता है. जब hormones DCT पे काम करते हैं, या फिर collecting duct पे काम करते हैं, तब कहीं जाकर वहां पे एक्टिव रीअब्सॉर्प्शन ऑफ सोडियम होती है, जो कि पैसिवली पानी को रीअब्सॉर्ब करने में हेल्प करता है. अब ये कौन से हॉर्मोन्स हैं जो उन पे एक्ट करते हैं,
हम बोलते हैं द हार्मोन्स व्हिच आर सिक्रेटेड बाय एड्रेनल ग्लैंड एंड द हार्मोन्स व्हिच आर सिक्रेटेड बाय द पोस्टीरियर लोब ऑफ पिट्यूटरी. दो है हमारे पास, एक है ADH एंटी डायुरेटिक हार्मोन और एक है एल्डोस्टेरोन, द वन व्हिच इज सिक्रेटेड बाय द एड्रेनल कॉर्टेक्स द मिनरलोकॉर्टिकॉइड which is responsible for maintaining the salt-water balance. In hormones ke response mein, aapki active reabsorption hoti hai, DCT collecting duct se, aur phir water ko reabsorb kara jata hai. Theek hai, toh not just loop of Henle, but your DCT and collecting ducts also help in conserving water by reabsorption of water with the help of hormones that are secreted from posterior lobe of pituitary, ADH, and aldosterone from the adrenal cortex. Is this thing understood? How concentration of urine happens? यहाँ पे वो चीज explain करी गई है एक छोटे से paragraph में, but आपको उसको understand करना है कि counter current क्या है, उल्टा flow of blood vessel that is peritubular capillary and loop of Henle. This उल्टा flow and the anatomy कि descending limb is permeable to water but impermeable to salt and ascending limb is impermeable to water but permeable to salt. तो जब तक वहाँ पर पानी जाता है hypo isoosmotic उसको लगता है इससे सारा पानी चला जाएगा, फिर वो sodium को actively बाहर pump करता है, medulla को concentrate करता है और medulla की concentration से पानी को reabsorb करता है और फिर उसको वो blood को वापस करता है. This is the mechanism of counter current. Clear? So the flow of filtrate. इसको फटाफट एनसीईआरटी से पहले देखेंगे. टू लूम्स इज ऑपोजिट इन डायरेक्शन. टू लिम्स कौन है? आपका वासा रेक्टा और लूप ऑफ हेनले. अब वो बोलते हैं कि अब ये लोग आपस में इतने पास है, देयर प्रॉक्सिमिटी इज टू क्लोज कि इनकी जो ऑस्मोलैरिटी है और जो मेडुलरी इंटरस्टीशियम की ऑस्मोलैरिटी है उसके बीच में ये सारी गेम करते हैं, ठीक है, और ये 300 से 1200 उसको ले आते हैं और वो गेम मैंने आपको समझा दिया कि कैसे ये तीनों मिलकर 300 मिली ऑस्मोल से 1200 मिली ऑस्मोल तक की अपनी मेडुला की कंसंट्रेशन को लेकर जाते हैं इन द इनर मेडुला. पंप करो और वो फ्लो करता है, फिर वापस से 200-200 का कंसंट्रेशन ग्रेडियंट, पंप करो पानी रीअब्सॉर्ब करना है. ऐसा करते करते वो 1200 तक उसको ले आते हैं. अब ये जो ग्रेडियंट है उसका रीजन इन्होंने समझाया कि कैसे आता है, बाय एक्टिवली पंपिंग ऑफ NaCl और कुछ रोल यूरिया का भी है. ये जो NaCl है इसको कौन पंप कर रहा है? आपका ascending limb of loop of Henle, ठीक है, और थोड़ा थोड़ा यूरिया. विच इज ट्रांसपोर्टेड बैक इन टू द इंटरस्टीशियम बाय द कलेक्टिंग ट्यूब्यूल. वो कहते हैं कि थोड़ा थोड़ा यूरिया भी मूव करता है पर उसको हम वापस कलेक्टिंग ट्यूब्यूल को उससे दे देते हैं कि जो हमारा कंसेंट्रेशन का मैकेनिज्म होता है, वी गिव इट बैक. ये कुछ कुछ टर्म्स हैं, कुछ कुछ फैक्ट्स हैं जिन पे वो क्वेश्चन फ्रेम कर सकते हैं. इसलिए कहाँ कहाँ यूरिया का रोल आ रहा है इस स्टेटमेंट्स को प्लीज अंडरलाइन करके मार्क कर लेना कि उसकी मूवमेंट किस डायरेक्शन में हो रही है. दे कैन फ्रेम क्वेश्चंस ऑन दिस. मूवमेंट ऑफ यूरिया पे क्वेश्चंस बनते हैं, देखे गए हैं, तो उसकी कहाँ कहाँ मूवमेंट होती है एक बार दोबारा देख लेते हैं कि जो NaCl है ये तो हमारा असेंडिंग लिम्ब ऑफ लूप ऑफ हेनले करता है, एक्सचेंज करता है विद वासा रेक्टा, खुद निकालता है वासा रेक्टा को दे देता है, फिर वासा रेक्टा आगे ले जाती है. तो NaCl का मूवमेंट हमें समझ में आ गया. यूरिया कैसे मूव करता है? वो बोलते हैं कि जो सिमिलर स्मॉल अमाउंट्स ऑफ यूरिया है दे एंटर द थिन सेगमेंट ऑफ असेंडिंग लिम्ब ऑफ लूप ऑफ हेनले विच इज ट्रांसपोर्टेड बैक to the interstitium by collecting tubule. अब सुनो, they enter the ascending limb of loop of Henle. मैंने enter कर गया यूरिया यहाँ पे, ठीक है, मान लो ये यूरिया है, black से represent करते हैं, movement easy होगा. अब इसका fluid तो movement ऊपर हो रहा है, अब यूरिया यहाँ गया, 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 यहाँ गया. फिर जब वो collecting tubule में आता है तो collecting tubule वापस से उसको कहाँ भेज देता है? इंटरस्टीशियम में. वो कहता है तेरी जगह कहाँ है, तुझे तो जाना है यहाँ पर असेंडिंग लिम्ब ऑफ लूप ऑफ हेनले में, ठीक है, क्योंकि तुझे ऑस्मोलर कंसेंट्रेशन मेंटेन करके रखनी है, सोडियम बाहर जा रहा है तो तू अंदर जा.
तो ये जो यूरिया है ये गोल गोल चक्कर लगाते रहते हैं इसके बीच में, तो सिर्फ NaCl नहीं, यूरिया का भी रोल है ये ऑस्मोलर कंसेंट्रेशन को मेंटेन करने में, ठीक है। NaCl बाहर जाता है अगर असेंडिंग लिम ऑफ लुपा फ्रेंडले से, तो यूरिया एंटर करता है जस्ट टू कीप अ बैलेंस, ये नहीं कि वो मेडुलरी इंटरस्टीशियम की कंसेंट्रेशन को बढ़ाने में रोल कर रहा है, वो उसका बैलेंस बनाने में रोल कर रहा है, तो इसीलिए दोनों को बोला जाता है। द अबव डिस्क्राइब्ड ट्रांसपोर्ट ऑफ सब्सटेंसेस फैसिलिटेटेड द स्पेशल अरेंजमेंट ऑफ लूप ऑफ हेनले एंड वासा रेक्टा कॉल्ड काउंटर करंट मैकेनिज्म व्हिच हेल्प्स इन स्पेशल एक लाइन जिसपे क्वेश्चन बनता है, दिस मैकेनिज्म ऑफ मेंटेनिंग अ कंसेंट्रेशन ग्रेडियंट हायर कंसेंट्रेशन ग्रेडियंट इन द मेडुलरी इंटरस्टीशियम, कि अगर रोल आ जाए कि व्हाट इज द रोल ऑफ काउंटर करंट मैकेनिज्म, कंसेंट्रेशन ऑफ मेडुलरी इंटरस्टीशियम, वाटर कंजर्वेशन, रीअब्सॉर्प्शन ऑफ यूरिया, नन ऑफ दीज, या फिर कोई और फोर्थ स्टेटमेंट, तो आप क्या मार्क करोगे? रीअब्सॉर्प्शन ऑफ सोडियम कर लेते चलो, ठीक है। ये चार ऑप्शंस है आपके पास कि व्हाट इज द प्राइमरी रोल ऑफ काउंटर करंट मैकेनिज्म, ए कंजर्वेशन ऑफ वाटर, बी कंसेंट्रेशन ऑफ द मेडुलरी इंटरस्टीशियम, सी रीअब्सॉर्प्शन ऑफ यूरिया, या डी पासिंग आउट ऑफ कॉन्सेंट्रेटेड यूरिन। आउट ऑफ दीज फोर व्हाट डू यू थिंक इज गोइंग टू बी द करेक्ट ऑप्शन? हो सब कुछ रहा है, ठीक है, बिसाइड्स रीअब्सॉर्प्शन ऑफ यूरिया राइट टर्म नहीं होगा, पर हो तो सब कुछ रहा है। इसमें से प्राइमरी रोल काउंटर करंट मैकेनिज्म का क्या है, और इसी मैकेनिज्म में हो रहा है, तो जो सबसे पहला रोल वो करता है, जो सबसे पहला काम वो करता है, बाकी सब कुछ तो बाद में हो रहा है। वाटर का रीअब्सॉर्प्शन बाद में हो रहा है, यूरिया का रीअब्सॉर्प्शन बाद में हो रहा है, या फिर पासिंग आउट ऑफ कंसेंट्रेशन ड्यूरिंग बाद में हो रहा है, वो सबसे पहला क्या अचीव कर रहा है? कॉन्सेंट्रेशन ऑफ द मेडुलरी इंटरस्टीशियम। तो अगर चारों ऑप्शन सही है बट उसमें से आपको एक चूज करना है, तो आप देखोगे कि व्हाट हैपेंस फर्स्ट इन द सीक्वेंस वो उसका प्राइमरी काम है, उसकी वजह से बाकी सब कुछ उसका एंड प्रोडक्ट है। सो यू विल मार्क इट एज द मोस्ट करेक्ट ऑप्शन बिसाइड्स ऑल द थ्री इफ ऑल द फोर आर करेक्ट। दिस इज हाउ यू चूज द मोस्ट एप्रोप्रिएट आंसर विच इज गोइंग टू बी टैलीड विद द स्टेटमेंट ऑफ एनसीईआरटी कि भाई काउंटर करंट मैकेनिज्म के लिए क्या लिखा है। द मैकेनिज्म, ये जो काउंटर करंट फ्लो है और ये सारी सीक्वेंस है, हेल्प्स टू मेंटेन अ कंसेंट्रेशन ग्रेडियंट इन द मेडुलरी इंटरस्टीशियम। जब ये कंसेंट्रेशन ग्रेडियंट होगा तभी पानी का रीअब्सॉर्प्शन होगा, तभी पानी की कंजर्वेशन होगी, तभी कंसेंट्रेटेड यूरिन पास किया जाएगा। तो पहला काम क्या है उसका? टू मेंटेन अ कंसेंट्रेशन ग्रेडियंट इन द मेडुलरी इंटरस्टीशियम, बाकी सब सेकेंडरी है। अब स्टेटमेंट में अगर ये पूछ लिया जाए व्हाट इज द प्राइमरी रोल की बजाय व्हाट इज द रिजल्ट ऑफ काउंटर करंट मैकेनिज्म, देन यू चूज द ऑप्शन कि व्हाट इज द रिजल्ट ऑफ काउंटर करंट मैकेनिज्म। तब आप उसमें अगर ऑप्शन दिया है कहीं पर कि कंसेंट्रेटेड यूरिन पास कर रहे हो और बाकी सब गलत है, तो आप एक्सक्लूशन मेथड से कर लो कि बाकी सारी स्टेटमेंट्स तो गलत है, ये कंसेंट्रेटेड यूरिन पास करना इज द एंड रिजल्ट ऑफ काउंटर करंट मैकेनिज्म। ऐसे क्वेश्चन बनाए जाते हैं स्टेटमेंट ऑप्शन बेस्ड। सो प्लीज अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है कि काउंटर करंट मैकेनिज्म क्या कर रहा है, तो उसके आजू बाजू जितना बोल्ड क्वेश्चन पूछ लिया जाए आपको आना चाहिए कि काउंटर करंट मैकेनिज्म का सिंपल रोल ये है, ये लूप ऑफ हेनले की एनाटॉमी से प्ले किया जाता है कि अगर सेम कंसेंट्रेशन के फ्लूइड्स रहेंगे आजू बाजू तो पानी रीअब्सॉर्ब होने से रहा, जब तक सॉल्ट की कंसेंट्रेशन ग्रेडियंट आजू बाजू बदलेगी नहीं तब तक नो नेट मूवमेंट ऑफ वाटर होगा। वो करने के लिए सोडियम को एक्टिवली बाहर पंप किया जाता है, मेडुला को कंसेंट्रेट किया जाता है, ताकि जब मेडुला कंसेंट्रेटेड होगा तो हम दूसरी लिम्ब से पानी को रीअब्सॉर्ब कर सकते हैं। इज दिस थिंग अंडरस्टूड? ठीक है। एंड इसके साथ साथ जो हार्मोन रेगुलेशन है, अब वो कहां कहां पे यूज होती है और कहां कहां पे वाटर रीअब्सॉर्ब हो रहा है, विद द हेल्प ऑफ एक्टिव रीअब्सॉर्प्शन ऑफ सोडियम एंड पैसिव वाटर, एक आपका कर रहा है एंटी डायूरेटिक हार्मोन, जिसको आप वैसोप्रेसिन भी बोलते हो। ये वैसोप्रेसिन क्यों बोला जाता है? अब वैसो माने वेसल, प्रेस माने दबाना, इन माने इनसाइड, दैट मींस इफ दिस इज द डायमीटर ऑफ द वेसल इट इज गोइंग टू कंस्ट्रिक्ट इफ ADH इज गोइंग टू एक्ट ऑन इट एंड इफ द एरिया रिड्यूसेस प्रेशर इंक्रीजेस। तो ये वैसोप्रेसिन कहीं ना कहीं ब्लड प्रेशर इंक्रीज कर रहा है बाय वैसो कंस्ट्रिक्शन,
ये इसका मतलब है, ठीक है. एंड एडीएच क्या करता है, एडीएच इज रिस्पॉन्सिबल फॉर इंक्रीज्ड वाटर रीअब्सॉर्प्शन, इंक्रीज्ड ब्लड वॉल्यूम. तो जब ब्लड का वॉल्यूम बढ़ जाएगा तब भी तो ब्लड का प्रेशर बढ़ेगा, हमने क्वेश्चन डिस्कस किया था एटीएम क्लास में, ठीक है. तो ये ब्लड वॉल्यूम भी बढ़ाएगा, और अगर ब्लड वॉल्यूम बढ़ेगा तो ऑब्वियसली ब्लड प्रेशर भी बढ़ेगा. तो ये दोनों ही सिनेरियो में, चाहे वेसल्स को कंस्ट्रिक्ट करे या वाटर की रीअब्सॉर्प्शन करा के ब्लड वॉल्यूम बढ़ाए, ये ब्लड प्रेशर बढ़ाता है. तो अगर कभी बॉडी में ब्लड प्रेशर कम होगा तो मेरा ये एडीएच काम करेगा कि ठीक है, हाँ समझ में आ रहा है ब्लड प्रेशर कम है, अब मुझे एडीएच रिलीज करना चाहिए, माने पानी की मात्रा बॉडी में कम हो गई है. तो ये सिग्नल्स दिए जाते हैं बाय कीमोरिसेप्टर्स टू द पिट्यूटरी, हाइपोथैलेमस पिट्यूटरी, एंड देन पोस्टीरियर पार्ट ऑफ पिट्यूटरी रिलीजेस दिस एडीएच, एंड दिस एडीएच देन एक्ट्स अपॉन फैसिलिटेट्स वाटर रीअब्सॉर्प्शन फ्रॉम द लैटर पार्ट्स ऑफ द ट्यूबुल्स, थereby प्रिवेंटिंग डायूरेसिस. जो आपका लैटर पार्ट्स क्या है, आपका डीसीटी, आपका कलेक्टिंग डक्ट, ठीक है. ये वॉल्यूम इंक्रीज करके आपके ब्लड प्रेशर को इंक्रीज करते हैं, और ये फीडबैक मैकेनिज्म पे चलता है. अगर अब प्रेशर बढ़ गया तो फिर सिग्नल दे दिया जाएगा, प्रेशर बहुत ज्यादा हो गया, अब इसको रिलीज करने की जरूरत नहीं, अब इसको सप्रेस कर दो. तो वो यहाँ पे वो बोलते हैं कि इट वर्क्स इन अ फीडबैक मैनर, इट कैन स्विच ऑफ एंड सप्रेस द एडीएच रिलीज टू कम्प्लीट द फीडबैक. कि अगर फ्लूइड बढ़ गया, प्रेशर बढ़ गया, हमारा काम पूरा हो गया, अब इसकी रिलीज की जरूरत नहीं, अब तुम रुक जाओ, ठीक है. चले, इट इज ऑल्सो, ये ब्लड प्रेशर इंक्रीजिंग है तुम पढ़ चुके, और ये ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट को भी इन टर्न इसीलिए रेगुलेट करते हैं. देखो प्रेशर बढ़ेगा, इसका मतलब ब्लड का कौन सा प्रेशर बढ़ रहा है, हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर बढ़ जाएगा, 55 mmHg वाला था, तो ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन प्रेशर बढ़ जाएगा, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट बढ़ जाएगा. तो अगर ये ब्लड प्रेशर को रेगुलेट कर सकता है, ब्लड वॉल्यूम को रेगुलेट कर सकता है, तो ये ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट को भी अफेक्ट करता है. उसको कैसे अफेक्ट करता है, ब्लड प्रेशर बढ़ाएगा तो ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन प्रेशर भी बढ़ाएगा और ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट भी बढ़ाएगा. तो हर चीज को ये बढ़ा ही रहा है, ठीक है. ए डी एच, अब रोल आता है आपके जक्स्टा ग्लोमेरुलर एपरेटस का, कि ये कैसे काम करता है. यहाँ पे आपका रास मैकेनिज्म डिस्कस किया हुआ है इस पूरे पैराग्राफ में, जो कि बहुत सिंपल है कि रेनिन कब रिलीज होता है, रेनिन किस पे एक्ट करता है, एंजियोटेंसिन पे, उसको कन्वर्ट करता है एक्टिव फॉर्म में. फिर एंजियोटेंसिन किस पे काम करता है, आपकी एड्रीनल ग्लैंड पे, और फिर एड्रीनल ग्लैंड क्या रिलीज करती है, एल्डोस्टेरोन, वो किस पे काम करती है, आपकी कलेक्टिंग डक्ट्स पे, और वहां से क्या रीअब्सॉर्ब कराती है, वाटर. ये सब एक लूप है ऑफ मैकेनिज्म ऑफ रीअब्सॉर्प्शन ऑफ वाटर, जिसको हम रास मैकेनिज्म बोलते हैं. रेनिन जो कि एंजियोटेंसिन को एक्टिवेट करेगा, फिर एंजियोटेंसिन जो आपके एड्रीनल पे एक्ट करके एल्डोस्टेरोन की सिक्रीशन कराएगा, और फिर ये जो एल्डोस्टेरोन है, इसको बोलते हैं सिस्टम, इज गोइंग टू एक्ट ऑन योर कलेक्टिंग डक्ट्स फॉर रीअब्सॉर्प्शन ऑफ वाटर. ये एंजियोटेंसिन कहाँ होता है और ये रेनिन कहाँ होता है, हम बोलते हैं रेनिन इज रिलीज्ड बाय योर जक्स्टा ग्लोमेरुलर एपरेटस, जो आपके डीसीटी और ग्लोमेरुलस की सेल्स आपस में मिलकर एक एपरेटस बनाकर रेनिन रिलीज करते हैं. इसका रिलीज कब किया जाता है, कब एक्टिवेट होता है आपका जीजीए, अब आता है यहाँ पे रेगुलेशन ऑफ किडनी फंक्शन में, जो उन्होंने स्टार्टिंग में कहीं बता रखा है कि व्हेन इज योर जक्स्टा ग्लोमेरुलर एपरेटस एक्टिवेटेड टू रिलीज रेनिन. GGA is special sensitive region which is formed by cellular modifications in distal convoluted tubule and efferent arteriole. It gets activated when there is a fall in the glomerular filtration rate. माने जब blood pressure कम है तो आपका glomerular filtration pressure कम है तो glomerular filtration rate है. तो मतलब जब भी blood pressure कम होगा, glomerular filtration rate कम होगा, तब आपका जक्स्टा ग्लोमेरुलर एपरेटस एक्टिवेट होगा कि भैया ब्लड प्रेशर कम है, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट कम है, इसको बढ़ाओ. और बढ़ाएंगे कैसे, पानी अब्सॉर्ब करो, ब्लड का वॉल्यूम बढ़ाओ, ब्लड का प्रेशर बढ़ेगा तो ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन प्रेशर बढ़ेगा तो ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट बढ़ेगा. ये साइकिल होती है, ठीक है. तो जीजीए कब आपका एक्टिवेट होता है, व्हेन देयर इज अ फॉल इन द ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट, व्हिच इज ड्यू टू अ फॉल इन द ब्लड प्रेशर, which is due to a fall in the blood volume, which is due to a lack of water in the body. So ultimate aim is to reabsorb water so that everything gets back to track. Water आएगा, volume बढ़ेगी, blood pressure बढ़ेगा, तो GFR बढ़ेगा, ठीक है. वो जो GGA को करना है,
तो वो लो जीएफआर में एक्टिवेट होता है और करता क्या है, वाटर की रीअब्सॉर्प्शन करता है ताकि जीएफआर वापस नॉर्मल हो जाए. और कैसे वाटर की रीअब्सॉर्प्शन वो अचीव करता है, विद द हेल्प ऑफ रेनिन, एंजियोटेंसिन एंड एल्डोस्टेरोन. हाउ? ये जीजीए देता है रेनिन. रेनिन इज अ हार्मोन. हार्मोन कहां जाते हैं? ब्लड में. तो ये रेनिन भी कहां जाएगा? ब्लड में. और क्या प्रेजेंट होता है ब्लड में उस टाइम पर जब रेनिन रिलीज किया जाता है? बोलते हैं उस टाइम पर लिवर भी क्या देता है? एंजियोटेंसिन देता है ब्लड में. तो रेनिन क्या करता है, जो ब्लड में एंजियोटेंसिन होता है उसको एक्टिवेट कर देता है. हमारा एक सीरीज होता है उससे ये एक्टिवेट होता है. वन स्टेप प्रोसेस नहीं है, थोड़ा 2-3 स्टेप प्रोसेस है. उसमें एक दो और हार्मोन्स इन्वॉल्व होते हैं, वो भी हमारे सिलेबस में नहीं है, सो आई एम नॉट डिस्कसिंग दैट. ठीक है, जब ऐसा होता है तो फिर आपका एंजियोटेंसिन काम करता है आपके एड्रीनल ग्लैंड्स पे. कि अच्छा ठीक है, मेरे पास एंजियोटेंसिन का मैसेज आया है, मेरे को ना आप एल्डोस्टेरोन रिलीज करना है. एक्टिवेटेड एंजियोटेंसिन काम करता है ऑन द एड्रीनल ग्लैंड. And adrenal gland then releases aldosterone. अब अगेन aldosterone is a hormone, कहाँ जाएगा? Blood में. Blood से कहाँ जाएगा? Kidney पे. और kidney के renal tubules पे act करेगा. कौन से? आपके collecting ducts पे. और क्या बोलेगा? Collecting ducts में पानी reabsorb करो. तो collecting ducts water reabsorb करेंगे. ठीक है, collecting ducts से water reabsorb किया जाएगा. Renal medulla को दिया जाएगा. Renal medulla से blood capillaries को दिया जाएगा. और फिर blood capillaries उसको circulation में लेके जाएंगी, हार्ट के पास जाएगा. तो ब्लड वॉल्यूम बढ़ेगी, ब्लड प्रेशर बढ़ेगा और फिर ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट भी बढ़ेगा. तो फिर जीजीए को लगेगा कि हाँ, ब्लड प्रेशर लो हो गया था, अब मेरा ब्लड प्रेशर हाई हो गया. तो ये जो लाल बत्ती जल रही है ना, ये बताने के लिए कि अगर ब्लड प्रेशर लो होगा तो आपका जक्स्टा ग्लोमेरुलर एपरेटस एक्टिवेट होगा. ठीक है, कि जी ब्लड की वॉटर कंसेंट्रेशन बढ़ानी है. ठीक है, और वो ब्लड की वॉटर कंसेंट्रेशन कैसे बढ़ाएगा? जीजीए करेगा रेनिन से. और न्यूरल रेगुलेशन कैसे करेगी? विद द हेल्प ऑफ एडीएच. तो दो हॉर्मोन्स है, एक रेनिन जो कि किस पे एक्ट करता है, एंजियोटेंसिन पे, और फिर एंजियोटेंसिन आपके एड्रिनल पे, फिर एड्रिनल का एल्डोस्टेरोन आपके कलेक्टिंग डक्ट्स पे. दूसरा कौन सा हॉर्मोन है? एडीएच, जो पोस्टीरियर लोब ऑफ पिट्यूटरी से आता है. इन दोनों का काम आपकी बॉडी में पानी को बढ़ाना है, ब्लड प्रेशर को बढ़ाना है. दोनों तब रिलीज करे जाते हैं जब बॉडी का ब्लड प्रेशर कम है. अब हमेशा तो बॉडी का ब्लड प्रेशर कम नहीं होता ना, कभी तो ज्यादा भी होता है. आधे ज्यादा लोग तो इसी चीज से परेशान है, हाय मेरा बीपी बड़ा हाई हो गया, अभी धड़कन बड़ी तेज हो रही है, आजकल तो यही सब कुछ ज्यादा प्रॉब्लम है. तब हमारी बॉडी क्या करती है? तब भी वाटर रीअब्सॉर्ब करती है. उसको उल्टा काम करना आता भी है कि नहीं? बॉडी को हर तरीके से अपनी कंसेंट्रेशन को रेगुलेट करना आता है. बच्चे पूछ भी रहते सर्कुलेशन में, एएनएफ का रोल बता दो. अब एएनएफ का रोल आता है, इतना ज्यादा ब्लड प्रेशर हो जाएगा तो पता लगे कि आपकी दिमाग की नसें फट गई, ब्लड हेमरेज हो गया. वो भी नहीं करना. ब्लड प्रेशर जितना होना चाहिए 120/80 उतना ही रहे, 140/90, 150 आगे ना चला जाए. तो उसके लिए एक और हार्मोन हमारी बॉडी में सीक्रेट किया जाता है बाय द वॉल्स ऑफ द राइट एट्रियम, जिसको हम बोलते हैं एएनएफ. इसलिए नहीं कि वो एट्रिया से आ रहे तो वो एएनएफ है या उसका ऐसा रोल है, उसका नाम ऐसा है कि इट्स एट्रियल, क्योंकि एट्रिया की वॉल से आ रहे. नैट्री, नैट्री माने सोडियम, Na. ठीक है, यूरेटिक माने यूरेसिस, माने बाहर निकलना, फैक्टर. ठीक है, अब वो सोडियम की यूरेसिस का फैक्टर है. सोडियम नैट्री, यूरेसिस माने बॉडी से किसी चीज का बाहर निकलना, डाय यूरेसिस माने बॉडी का सिक्रीशन बाहर जाना. तो जब हमारे ब्लड का प्रेशर बढ़ गया, माने उसकी सॉल्ट कंसेंट्रेशन ज्यादा है, उसका प्रेशर ज्यादा है, अगर मैं सॉल्ट की रीअब्सॉर्प्शन कम कर दूं, ठीक है, तो क्या होगा कि सॉल्ट आपका यूरिन में बाहर चला जाएगा, सॉल्ट का यूरेसिस हो जाएगा, सोडियम का यूरेसिस हो जाएगा, नैट्री यूरेसिस हो जाएगा. तो कौन कराएगा ये सोडियम का यूरेसिस? आपका एट्रियल नैट्री यूरेटिक फैक्टर, ANF. तो जब सॉल्ट बाहर निकल जाएगा, एक्सेस सॉल्ट मेरी बॉडी से चला गया, तो वाटर रिटेंशन नहीं होगी, वाटर रीअब्सॉर्प्शन नहीं होगी, क्योंकि सॉल्ट की अब्सॉर्प्शन से ही वाटर पैसिवली आता था. अब सॉल्ट रहा ही नहीं, सॉल्ट को तो यूरिन में निकाल दिया, तो वो ही नहीं रहेगा, तो फिर हम कैसे पैसिवली वाटर को रीअब्सॉर्ब करेंगे? तो हमारा ब्लड वॉल्यूम भी नहीं बढ़ेगा, ब्लड प्रेशर भी नहीं बढ़ेगा, जो प्रेशर बढ़ रहा था वो घट जाएगा. तो ये नैट्री का मतलब है Na सोडियम. तो ये एट्रियल नैट्री यूरेटिक फैक्टर यूरेसिस कराता है, यूरेसिस माने यूरिन में रिलीज, ठीक है, ऑफ सोडियम, सो दैट द एक्सेस सॉल्ट इज लॉस्ट,
water retention is lost, blood volume reduces, blood pressure reduces. And आपका जो high blood pressure वाला issue था वो regulate हो जाता है. So this is how your body functions in both the scenarios. अगर blood pressure बढ़ रहा है तो ANF release करेंगे, और अगर blood pressure घट रहा है ना, तो हमें blood volume बढ़ानी है, तो फिर वो ADH और RAS mechanism के through water की reabsorption करेंगे, blood volume बढ़ाएंगे, blood pressure बढ़ाएंगे. This is how they regulate your blood pressure, blood flow, glomerular filtration rate. कैसे भी बोल लो, ठीक है, तीनों चीजें आपस में related हैं, blood volume, blood pressure and glomerular filtration rate. क्योंकि blood pressure से ही तो glomerular filtration pressure बनता है, तो अगर blood pressure बढ़ेगा तो glomerular filtration pressure भी बढ़ेगा. ठीक है, बात समझ में आती है. Now lastly, what are we left with? कि मेरे को renin angiotensin mechanism भी पता लग गया, मुझे atrial natriuretic यूरेटिक फैक्टर का भी समझ में आ गया कि ये मेरे सोडियम को रिलीज कराएगा, वाटर रीअब्सॉर्प्शन करेगा. उसके साथ साथ ये वेजोडाइलेशन भी करता है, एरिया बढ़ाता है. जैसे आपका ADH वेजो कंस्ट्रिक्शन कर रहा था, एरिया कम कर रहा था, प्रेशर बढ़ा रहा था, ये वेजोडाइलेशन भी करेगा और प्रेशर को कम करेगा. ठीक है, तो दोनों तरीके से इट चेक्स ब्लड प्रेशर. ठीक है, इट कीप्स अ चेक ऑन renin angiotensin mechanism by release of sodium and less reabsorption of water. Micturition is a release of urine outside the body through urinary bladder. ये आपके neural signals से आता है. कौन से muscles होते हैं urinary bladder में? आपके voluntary, involuntary दोनों होते हैं. आपके external, internal sphincters में urinary bladder की जो muscles होती है वो involuntary होती है, smooth muscles होती है of the bladder. स्फिंक्टर आपका वॉलंटरी हो सकता है, जो रिलीज ऑफ यूरिन, एक्सटर्नल स्फिंक्टर. ठीक है, इस प्रोसेस को हम मिक्चुरेशन बोलते हैं. और ये मिक्चुरेशन रिफ्लेक्स क्या चीज है कि जब आपका ब्लैडर स्ट्रेच होता है तो ब्रेन को मैसेज जाता है कि ब्लैडर फुल हो गया, उसको खाली करना है. तो वो ब्लैडर के मसल्स को फिर मैसेज देता है कि अच्छा ठीक है, खाली करना है, तो खाली करने के लिए पंप आउट करना है, पंप आउट करने के लिए कॉन्ट्रैक्ट करना पड़ेगा. जैसे ट्यूब बताया था ना, टूथपेस्ट की ट्यूब को दबाओगे तो टूथपेस्ट बाहर जाएगा, वैसे ही जब ब्लैडर को दबाओगे तो फिर यूरिन बाहर आएगा. तो ब्लैडर को कंस्ट्रिक्ट करने के लिए मैसेज कौन देता है? ब्रेन. ये वेजो कंस्ट्रिक्शन का मैसेज कब आता है? जब ब्लैडर फुल होता है. तो ये फुल ब्लैडर का मैसेज कैसे जाता है? जो मसल्स के स्ट्रेच रिसेप्टर्स होते हैं वो मैसेज देते हैं कि अब फुल हो गया, अब इससे ज्यादा स्ट्रेच नहीं हो सकते. ठीक है, तो इस पे अप्लाइड क्वेश्चन आ जाते हैं कई बार कि अगर स्ट्रेच रिसेप्टर काम ना करे, मैसेज नहीं आए तो क्या होगा. सी द मैसेज इज द रिफ्लेक्स इज दैट द ब्रेन गिव्स द मैसेज टू द मसल्स ऑफ द यूरिनरी ब्लैडर कॉन्स्ट्रिक्ट करना है जी. ठीक है, कॉन्स्ट्रिक्ट करेंगे तो प्रेशर बढ़ेगा, तो आपके स्फिंक्टर्स पे प्रेशर आएगा. अब स्फिंक्टर्स के हाथ में है कि वो रिलीज ओपन करेंगे कि नहीं करेंगे. तो आपको ये रिलेट करना आना चाहिए एनाटॉमी को फंक्शन के साथ, और क्या चीज किसको रेगुलेट कर रही है. आपके स्फिंक्टर्स पे मैसेज नहीं भेजता ब्रेन, आपके स्मूथ मसल्स ऑफ यूरिनरी ब्लैडर को भेजता है. To look at the question, what it is asking, we have one such question in the discussion tomorrow. So if you really want to know, come tomorrow at 8 a.m. कितना urine pass करते हैं, क्या urine के आपके values हैं? 1 to 1.5 liter करते हैं, slightly acidic होता है, आपका 6 उसका pH रहता है, उसके अंदर जो concentration होती है substances की वो बढ़ती कम हो सकती है. किन चीजों की कंसेंट्रेशन डायबिटीज मेलाइटस में बढ़ जाती है, स्पेसिफिकली ग्लूकोज की और कीटोन बॉडीज की, उनको क्या बोलते हैं. ग्लूकोज कंसेंट्रेशन अगर यूरिन में बढ़ जाए तो उसको ग्लाइकोज यूरिया बोलते हैं. ठीक है, कीटोन बॉडीज की वजह तो कीटोन यूरिया बोलते हैं. यू नीड टू नो दीज टर्म्स एंड विद विच डिजीज आर दे रिलेटेड विद डायबिटीज मेलाइटस. इज दिस थिंग अंडरस्टूड. कितना यूरिया पर डे हम पास कर देते हैं? 25 to 30 grams of urea per day you release by excretion of these nitrogenous waste material by kidney by filtration of blood. What is the role of other organs? Lungs blue में है, liver pink में है, skin green में है. तो lungs carbon dioxide देते हैं approximately 200 ml per day. जो liver है, it is responsible for removal of your toxins, जो detoxification of drug करता है, जो metabolites होते हैं, जो उसके पास बनते हैं, उसको release करने के लिए liver के through भी हम कर सकते हैं. वो लिवर क्या करता है, अपना सारा सामान दे देता है आपके डाइजेस्टिव सब्सटेंसेस में, और फिर वो आपके डाइजेस्टिव सब्सटेंसेस के साथ एलिमेंट्री कैनाल से उसको हम इजेस्ट कर देते हैं. ठीक है, तो उसका रोल है रिमूवल ऑफ टॉक्सिंस में, बट नॉट वाया किडनी, बट थ्रू द मेटाबॉलिक पाथवे, थ्रू द एलिमेंट्री कैनाल वो रिमूवल कर देता है.
फिर आपकी स्किन के अंदर आपके स्वेट ग्लैंड और सेबेशियस ग्लैंड होते हैं, दोनों अलग है. स्वेट ग्लैंड आपके वो पसीने वाले, सेबेशियस ग्लैंड आपके ऑयल वाले. स्वेट ग्लैंड में आप क्या रिमूव करते हो? NaCl एंड स्मॉल अमाउंट ऑफ यूरिया. बेसिकली स्वेट ग्लैंड का काम है कूलिंग इफेक्ट, प्राइमरी रोल वही है, बट हाँ वो सेकेंडरीली ये भी कर सकते हैं. जो आपके सेबेशियस ग्लैंड है, ऑयल ग्लैंड है, उसमें वो क्या रिलीज करते हैं? स्टीरॉल्स, हाइड्रोकार्बन्स और वैक्सेस थ्रू सीबम, जो हमारी बॉडी में नहीं है. ये बेसिकली एक ऑयली कवरिंग भी बनाते हैं जो कि प्रोटेक्टिव होती है ओवर द बॉडी. एक्सेस भी है, बाहर भी निकल गया और प्रोटेक्शन भी कर लिया और एक्सक्रीशन भी कर लिया. ठीक है, डिसऑर्डर्स ऑफ द एक्सक्रीटरी सिस्टम के अंदर आपको दो तीन डिसऑर्डर्स के बारे में मालूम होना चाहिए, कंडीशन का नाम पता होना चाहिए. यूरीमिया क्या होता है? कि वेन देर इज यूरिया इन ब्लड, एक्सेस यूरिया ब्लड में आ गया, बाहर नहीं जा रहा, एक्सक्रीट करना था हो नहीं रहा, तो इसका मतलब कहीं ना कहीं किडनी काम नहीं कर रही, उस कंडीशन को बोल दिया यूरीमिया. ठीक है, अब ऐसे केसेस में जब यूरिया बॉडी से बाहर नहीं जा रहा तो निकालना तो पड़ेगा, तो हम आर्टिफिशियल किडनी का इस्तेमाल करते हैं और उस प्रोसेस को बोलते हैं डायलिसिस. तो जब हम डायलिसिस ब्लड को फिल्टर करते हैं तो उसको हम हीमोडायलिसिस बोलते हैं. कई बार क्या होता है, हम पेरिटोनियल फ्लूइड को भी एक पंचर करके ना वो वाला डायलिसिस भी होता है, उसको हम पेरिटोनियल डायलिसिस बोलते हैं, कि बॉडी फ्लूइड को डायरेक्टली फिल्टर कर रहे हैं, हम ब्लड को फिल्टर नहीं कर रहे हैं. तो दो तरीके से फिल्टरेशन करी जा सकती है, टिश्यू फ्लूइड को भी फिल्टर करा जा सकता है और ब्लड को भी फिल्टर करा जा सकता है. तो जब ब्लड वेसल से ब्लड लेकर उसको आर्टिफिशियल किडनी वाले सिस्टम में डाला जाता है, उसको हीमोडायलिसिस बोलते हैं, जिसके अंदर हम वो सेलोफेन ट्यूब्स वाला आर्टिफिशियल हीमोडायलिसिस मशीन यूज करते हैं. अब उसमें क्या मैकेनिज्म है कि ब्लड लिया जाता है और फिर ब्लड वापस दिया जाता है. जैसे हम हमेशा कैसा किस वेसल के अंदर हम इंजेक्ट करते हैं कभी भी कोई भी सामान कि वो पूरी बॉडी में जाए और किसी को नुकसान ना पहुंचाए, वो हम वेन में करते हैं ताकि फिर वो हार्ट में जाए और फिर हार्ट उसको पूरी बॉडी में डिस्ट्रीब्यूट करे. तो लाइकवाइज जब हम एक वेस्ट उठाते हैं तो हम एक आर्टरी से उठाते हैं, बिकॉज मैक्सिमम अमाउंट ऑफ यूरिया इज इन रीनल आर्टरी, क्योंकि वही तो है जो किडनी पे ब्लड लेकर जा रही है और फिर किडनी उसको फिल्टर करती है और फिर हम उसके अंदर से यूरिया निकालते हैं. इसका मतलब जो रीनल आर्टरी ब्लड किडनी के पास लेके जा रही है उसमें सबसे ज्यादा यूरिया है और वही किडनी को फिल्टर करना है. तो हम किसमें से ब्लड निकालेंगे जब हमें हीमोडायलिसिस में देना है फिल्टर करने के लिए ब्लड? हम रीनल आर्टरी या आर्टरी में से ब्लड निकालेंगे कि ठीक है इसमें सबसे ज्यादा यूरिया होगा, इसमें से निकालो और इसको फिल्टर करो. और वापस किस में डालेंगे फिल्टर करने के बाद? वेन में, क्योंकि वेन उसको हार्ट में देगा और फिर हार्ट उसको पूरी बॉडी में सर्कुलेट करेगा कि ठीक है फिल्टर्ड ब्लड आया है वेन में, अगर वो हार्ट में चला भी जाएगा तो कोई नुकसान नहीं है और उससे वो पूरी बॉडी में जाएगा. तो हमें ये फिल्टर्ड ब्लड को ऑक्सीजनेट करके पूरी बॉडी को देना है, तो हम उसको वेन में डालते हैं. सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फैक्ट कि जब डायलिसिस के लिए आप ब्लड निकालते हो बॉडी से बाहर, कहाँ से निकालते हो? आर्टरी से. उसको फिर डायलिसिस मशीन में डालते हो जिसमें नाइट्रोसेल्युलोस आपके ट्यूब्स होते हैं, सेलोफेन ट्यूब्स होते हैं, जिसके अंदर हम वैसे ही ऑस्मोलर कंसेंट्रेशन मेंटेन करके रखते हैं जैसे आपकी मेडुला की कंसेंट्रेशन होती है हाई. ठीक है, और जो सब्सटेंस हमें रीअब्सॉर्ब करना होता है हम कर लेते हैं, और जो हमें बाहर निकालना होता है वो हम बाहर डाल देते हैं, एक्सक्रीट कर देते हैं. ऐसा कंसेंट्रेशन हम मेंटेन करके रखते हैं, जैसा हमारे लूप ऑफ हेनले के अंदर आपकी अब्सॉर्प्शन एक्सक्रीशन वाला सीक्रेशन वाला सिस्टम चलता है. और फिर जो हमारा प्योरिफाइड ब्लड होता है उसको हम वेन में डालकर वापस से ब्लड सर्कुलेशन के अंदर डाल देते हैं. दिस इज द बेसिक एम कि हमें कैसे ब्लड को फिल्टर करना है. तो ये जो आर्टिफिशियल किडनी आपका डायलिसिस मशीन है, तो हम ब्लड ड्रेन करते हैं कहाँ से? आर्टरी से. उसको डायलिसिंग मशीन में रख देते हैं. इसमें हम एक एंटी कोएगुलेंट डालते हैं, हिपेरिन, वेरी इंपॉर्टेंट. क्यों डालते हैं? कि अगर चलते चलते बॉडी से ब्लड बाहर आया, कोएगुलेट कर गया, तो फिर हम उसको क्या फिल्टर करेंगे और क्या वापस डालेंगे? तो एंटी कोएगुलेंट डाल के रखते हैं. एंड यहाँ पे जो हमारी ट्यूब्स हैं, जो सेलोफेन ट्यूब्स हैं, मटेरियल के बारे में क्वेश्चन आ जाता है, पता होना चाहिए. सेम कॉम्पोजिशन होता है जैसा हमारा प्लाज्मा का है, एक्सेप्ट द नाइट्रोजनस वेस्ट. तो आप ये देखो कि जब आपका सामान चल रहा है, एक छोटा सा रिप्रेजेंटेशन बना लेते हैं कि मान लो ये मेरा एक चेंबर है, ठीक है, और इसमें ये मेरी सेलोफेन ट्यूब्स है. थी? तो ये जो वो बोल रहे हैं कि द फ्लूइड विच इज प्रेजेंट दैट इज सराउंडिंग
दी सेलुलोज ट्यूब्स, माने अब जो फ्लूइड इन ट्यूब्स को सराउंड कर रहे हैं, इसको हम हमारा डायलाइजिंग फ्लूइड बोलते हैं, और अंदर जो इसके चलने वाला है वो मेरा ब्लड होगा जिसको मैंने फिल्टर करना है। अब मुझे ब्लड से क्या क्या चीजें बाहर निकालनी है, मुझे ग्लूकोज बाहर निकालना है, मुझे अमीनो एसिड बाहर निकालना है, मुझे NaCl बाहर निकालना है, मुझे यही मूवमेंट चाहिए कि ये सब तो मेरा रीनल में जाना चाहिए था, है ना, और फिर वो रीनल से मेरा ब्लड में आना चाहिए। तो अगर मैं इसको बाहर निकाल दूंगी, अब समझना इस चीज को, तो मेरा लॉस हो जाएगा, सोडियम बाहर, वाटर बाहर, अमीनो एसिड बाहर, तो यहाँ पे मुझे वैसा वाला काम नहीं करना जो मेरे रीनल ट्यूब्यूल्स कर रहे थे। रीनल ट्यूब्यूल्स तो रीअब्सॉर्ब करके ब्लड को दे रहे थे और फिर ब्लड वापस सर्कुलेशन में लेके जा रहा था, यहाँ पे वो वाला रीनल मेडुला थोड़ी है। यहाँ पे तो मेरे पास क्या है, यहाँ पे तो मेरे पास सिर्फ ये वाला एक ट्यूब है और यही ट्यूब वापस से मेरे उसमें जाएगी सर्कुलेशन में। तो यहाँ पे आपको समझना है कि मेरे पास डबल मेथड नहीं है कि पहले मेडुला में जाएगा, फिर कैपिलरी में जाएगा, फिर सेक्रीशन में जाएगा। यहाँ पे एक ही लेवल पे आपकी एक्सचेंज होगी, ये ब्लड है जो आ रहा है और यहाँ से ब्लड जाएगा, तो जो इन ट्यूब्स के अंदर चलेगा वही जाएगा। तो अगर ग्लूकोज अंदर है तो मैं इसको चाहती नहीं कि वो बाहर जाए, अगर सोडियम अंदर है तो मैं अगर उसको लूज कर दूंगी तो वो लूज ही हो जाएगा, फिर वो वापस ब्लड सर्कुलेशन में नहीं जाएगा। अगर यहाँ पे मेरे पास अमीनो एसिड्स है तो मेरे को अमीनो एसिड्स अंदर ही रखने, अगर मैंने उनको बाहर भेज दिए तो फिर वो बाहर ही रह जाएंगे, वो मेरे ब्लड में नहीं जाएंगे, क्योंकि अब मेरे पास पेरिट्यूबुलर कैपिलरीज नहीं है जो उठा उठा के सामान वापस करेंगे, काउंटर करंट मैकेनिज्म नहीं है जो सब कुछ फेवर करेगा। तो जो मुझे अंदर रखना है वो मुझे बाहर नहीं भेजना, और अगर मैं नहीं चाहती कि ये चीज बाहर जाए तो मैं क्या करूंगी, मेरा क्या होता है ऑस्मोसिस या कंसेंट्रेशन ग्रेडियंट का रूल, कि अ सब्सटेंस ऑलवेज मूव्स फ्रॉम अ हायर कंसेंट्रेशन टू अ लोअर कंसेंट्रेशन। तो मैं चाहती हूँ कि ये सामान अंदर रहे, या फिर ये अंदर की तरफ ही मूव करे, या फिर कोई नेट मूवमेंट ना हो। तो अगर मैं चाहती हूँ कोई सामान अंदर मूव करे तो मैं उसकी कंसेंट्रेशन बाहर ज्यादा रखूंगी, तो हीमोडायलाइजिंग फ्लूइड में उसकी कंसेंट्रेशन हमेशा ज्यादा होगी, ठीक है, इफ आई वांट टू रिटेन दैट स्टफ इन माय ब्लड। अगर मैं चाहती हूँ कि कोई सामान मेरी ब्लड से बाहर निकल जाए, स्पेसिफिकली उसको हम एक फ्लोरोसेंट कलर में लेते हैं, ये मेरा यूरिया है, मैं चाहती हूँ कि ये मेरी ब्लड से बाहर निकल जाए, तो मेरा जो हीमोडायलाइजिंग फ्लूइड है वो कैसा होना चाहिए कि यूरिया बाहर आ जाए, उसकी कंसेंट्रेशन कम होनी चाहिए। जब बाहर यूरिया की कंसेंट्रेशन कम होगी तभी तो वो अलोंग द कंसेंट्रेशन ग्रेडियंट मूव करेगा और ब्लड से बाहर निकलेगा और हीमोडायलाइजिंग फ्लूइड में आ जाएगा। तो अगर ऐसा अप्लाइड क्वेश्चन आ जाए तो आपके दिमाग में एक फोटो सेट होनी चाहिए कि भैया एक ही ट्यूब है, वो मेरी ब्लड है, इसमें मेरा ब्लड चल रहा है और यही ब्लड मुझे वापस बॉडी में डालना है, बस मेरा एम ये है कि यूरिया बाहर निकल जाए और जो सामान अंदर है वो अंदर ही रहे, चाहे नो नेट मूवमेंट करके अंदर रहे, चाहे वो बाहर से अंदर आ जाए, मैं हीमोडायलाइजिंग फ्लूइड से उसको ब्लड में डाल दूं, या फिर मैं उसको ऐसे का ऐसे ही आइसोऑस्मोटिक ले आऊं। तो कई बार हर पेशेंट के लिए जब हीमोडायलिसिस करा जाता है ना तो उसके ब्लड की कंसेंट्रेशन को टाइट्रेट करते हैं, एक वर्ड होता है जब भी कभी कोई डायलिसिस में जाता है, गॉड फॉरबिड कभी किसी को जाना पड़े आपकी फैमिली में या किसी नोन को, बट अगर किसी को डायलिसिस किया जाता है तो उसके ब्लड के सारे फ्लूइड, सॉल्ट्स, इलेक्ट्रोलाइट्स को पहले मेजर किया जाता है, उनकी कंसेंट्रेशन देखी जाती है कि कितनी पेशेंट के लिए चाहिए हमें, तो उसके हीमोडायलाइजिंग फ्लूइड को टाइट्रेट किया जाता है कि एक काम करते हैं बाहर के फ्लूइड में यूरिया इतना रखते हैं, शुगर इतना रखते हैं और अमीनो एसिड इतने रखते हैं, ये इतना रखते हैं कि जब ये फ्लो करेगा तो जो ब्लड हमें चाहिए उसके अंदर ये ऑस्मोटिक प्रेशर मेंटेन होना चाहिए। तो हर इंडिविजुअल के लिए ये स्पेसिफिक टाइट्रेशन की जाती है हीमोडायलाइजिंग फ्लूइड की, कि कितना यूरिया निकालना है, कितना रखना है, कितना सोडियम रखना है, कितना निकालना है, किसी को ज्यादा की इश्यू है, किसी को कम की इश्यू है, सो दिस टाइट्रेशन इज डन इंडिविजुअली फॉर ईच पेशेंट ऑफ द हीमोडायलाइजिंग फ्लूइड। और ये कैसे करी जाती है, इस सिंपल प्रिंसिपल पे, जहां कंसेंट्रेशन ज्यादा होगी वहां से सामान मूव करेगा जहां उसकी कंसेंट्रेशन कम होगी। तो ये जो डायलिसिस के क्वेश्चन में बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि हीमोडायलाइजिंग फ्लूइड की कंसेंट्रेशन किस चीज की क्या होनी चाहिए, आपको सिंपल इतना समझना है कि इट शुड बी आइसो ऑस्मोटिक टू द ब्लड, कि ब्लड का जो सामान ब्लड में रहना चाहिए वो तो बाहर जाएगा, तो उसकी कंसेंट्रेशन हमारे
डायलाइजिंग फ्लूइड में सेम होनी चाहिए कि नो नेट मूवमेंट हो, और जो सामान हमें बाहर भेजना है उसकी कंसेंट्रेशन कम होनी चाहिए, यूरिया कम होना चाहिए, तभी यूरिया बाहर जाएगा हमारे ब्लड से उस डायलाइजिंग फ्लूइड में, और हमारा ब्लड जो है वो यूरिया रहित हो जाएगा, और तब हम उसको फिर हाथ में भेजेंगे तो वो नुकसान नहीं करेगा. इज दिस थिंग अंडरस्टूड? द क्लियर ब्लड इज देन पंप्ड बैक इनटू द वेन बाय एडिंग एन एंटी हिपेरिन टू इट. अब जो हमने एक्स्ट्रा चीज ऐड करी थी हमारा हिपेरिन, अब हम उसको हटा रहे हैं कि पता लगे ब्लड में. चाहती हूँ कि बंदे का क्या कह रहे हैं, मान लो उसको कट लग गया बाय चांस, सर्जरी में जाना है उसने डायलिसिस के बाद, और मैंने जी हिपेरिन वाला ब्लड वापस डाल दिया और वो कोएगुलेट ही नहीं हो रहा, और सर्जरी में ब्लड रोकना चाह रहे हैं, रुकी नहीं जा रहा, प्रोफ्यूज ब्लड फ्लूज लॉस हुए जा रहे हैं, क्लॉटिंग ही नहीं हो रही क्योंकि जो आपने ब्लड डाला था वो तो हिपेरिन के साथ डाल दिया, तो आपको अब एंटी हिपेरिन भी डाल के देना पड़ेगा कि ठीक है अगर क्लॉटिंग करनी हो तो हो जाए, पता लगे ये एंटी कोएगुलेंट की वजह से क्लॉटिंग ही ना हो और बंदा ब्लड लॉस की वजह से ही मर जाए. सो यू हैव टू मेक श्योर व्हाट यू ऐड यू काउंटरएक्टेड व्हेन यू कीप इट बैक. तो इस पे भी क्वेश्चन आते हैं कि क्या ऐड किया जाता है निकालते वक्त जब हम डायलिसिस कर रहे हैं ब्लड में, और क्या ऐड किया जाता है जब हम ब्लड वापस डाल रहे हैं बॉडी में. सो ये जो हिपेरिन और एंटी हिपेरिन है स्टार क्वेश्चन मार्क, ये आपको पता होने चाहिए कि कब कौन सी चीज डाली जाती है. हिपेरिन जब हम ब्लड निकाल रहे हैं, एंटी हिपेरिन जब हम बॉडी में वापस ब्लड डाल रहे हैं. नाउ किडनी ट्रांसप्लांट हम कब करते हैं, जब बिल्कुल ही किडनी फेल हो जाए, ठीक है, जब फंक्शन उसका करना बंद करते हैं तो हम किसी और से डोनर से लेते हैं, उसका HLA मैच करते हैं कि ठीक है वो डोनर का कोई इम्यून रिस्पॉन्स ऐसा तो नहीं आएगा कि उसकी बॉडी रिजेक्ट कर देगी, तो हम उसको एक्सेप्टेंस लेवल उसका चेक करते हैं बाय मैचिंग द डोनर ह्यूमन ल्यूकोसाइट एंटीजन, HLA बोलते हैं उसको, और फिर जब वो होस्ट सिस्टम के साथ मैच हो जाते हैं तो फिर हम उसको कर देते हैं. अब कई बार रिजेक्शन भी हो जाते हैं, तो इस प्रोसेस में हम बोलते हैं कि यूजुअली पेशेंट्स को कौन सी ड्रग दी जाती है, कि मान लो अब कुछ ना कुछ फॉरेन तो आया ही है तो बॉडी कुछ ना कुछ तो रिएक्ट करेगी, ऐसे केसेस में ट्रांसप्लांट केसेस में हम कौन सी ड्रग्स लोगों को प्रिस्क्राइब करते हैं कि ठीक है आपकी बॉडी में हमने ऑर्गन ट्रांसप्लांट किया तो ये ड्रग आप खाओ जिसकी वजह से बड़ा बवाल हुआ था आजकल ब्लैक फंगस का, विच इज नॉट एक्चुअली द केस. कैन एनीबडी टेल मी? हाँ जी, जाग रहे हो सो रहे हो, सारी रामायण खत्म होगी, लेट्स सी व्हाट्स द आंसर. ओके, आई विल एक्सप्लेन डायलिसिस वन अगेन. हां जी, क्यों साइक्लोस्पोरिन देंगे? मुझे तो लगा था कि हम स्टेरॉयड देंगे. स्टेरॉयड्स आर इम्यूनो सप्रेसिव ड्रग्स विच आर गोइंग टू सप्रेस द इम्यून सिस्टम सो दैट इट डज नॉट शो अ रिस्पॉन्स. एंड इट डज नॉट रिजेक्ट द ऑर्गन विच इज गिवन बैक. ठीक है बच्चे, व्हाट इज रीनल कैलक्यूलाई? अ स्टोन और अ मास ऑफ क्रिस्टलाइज्ड सॉल्ट्स. अब इस पे क्वेश्चन आ जाते हैं, किसके सॉल्ट्स? ऑक्सैलिक एसिड के सॉल्ट्स, जिनको हम ऑक्सैलेट्स बोलते हैं. यूजुअली कैल्शियम ऑक्सैलेट्स बनते हैं, ठीक है, तो ये नहीं है कि एक्सेस कैल्शियम की वजह से बन रहे हैं, वो एक्सेस ऑक्सैलिक एसिड की वजह से बनते हैं. ये ऑक्सैलिक एसिड किसमें होता है? आपके टमाटो में होता है, आपके स्पिनेच में होता है, तो वो जब एक्सेस में आ जाता है तो वो ऑक्सैलिक एसिड आपके आयंस के साथ सॉल्ट बनाते हैं, तभी किडनी स्टोन्स वालों को बोलते हैं जी ज्यादा पालक और टमाटर और खट्टी चीजें मत खाना. क्यों? क्योंकि ऑलरेडी ऑक्सैलिक एसिड जी बहुत ज्यादा होता है, वो ऑक्सैलेट्स क्रिस्टल्स बना रहे हैं कैल्शियम के साथ, और हम नहीं चाहते कि और क्रिस्टल्स बने, तो हम नहीं चाहते कि आप ऑक्सैलिक एसिड वाली चीजें कंज्यूम करें. तो अप्लाइड क्वेश्चन आ सकता है, यहाँ पे मेंशन है ना ऑक्सैलेट, तो वो आपसे एक्सपेक्ट करते हैं कि आपको मालूम हो कि ऑक्सैलिक एसिड कौन से फूड्स में ज्यादा होता है, तो क्वेश्चन आ जाएगा अ पेशेंट वाज एडवाइज्ड नॉट टू कंज्यूम टोमेटो एंड स्पिनेच, व्हाट डिजीज डू यू प्रोबेबली थिंक द पेशेंट इज सफरिंग फ्रॉम? ए बी सी डी, यू हैव टू चूज. तो रीनल कैल्क्युलाई इज व्हाट यू विल चूज, बिकॉज उसके अंदर ऑक्सैलिक एसिड के क्रिस्टल्स बनते हैं.
or oxalic acid present hota hai in tomato and spinach. So you should know what kind of applied question can come from one this simple word jo yahan pe mentioned hai bracket mein. So her word ki importance hai. ठीक है, व्हाट इज ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस? आइटिस इज फॉर इन्फ्लेमेशन. तो इन्फ्लेमेशन ऑफ द ग्लोमेरुलस, द बोमैन्स कैप्सूल के अंदर जो होता है उसको हम बोलते हैं ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस. ठीक है, इसके अंदर यूजुअली जो आपकी फिल्ट्रेशन होती है वो इनएफिशिएंट हो जाती है. इन्फ्लेम हो गया तो जगह आपकी जो थी वो कहीं ज्यादा कहीं कम हो जाएगी. जो आपके पोडोसाइट्स हैं, किसी ने क्वेश्चन पूछा था मैम प्लीज पोडोसाइट्स और आपके जो ब्लड वेसल के सेल्स हैं उनको डिफरेंशिएट कर दो. तो फॉर यू बेटा ये जो सेल्स हैं जो आपको यहां दिख रहे हैं ये आपके बोमैन्स कैप्सूल के सेल हैं, इनको हम पोडोसाइट्स बोलते हैं. जिनके अंदर होल्स हैं इनकी जो प्लेसमेंट है ना वो इस तरीके से करी गई है कि एक पोडोसाइट फिर दूसरा पोडोसाइट फिर तीसरा पोडोसाइट कि उनके बीच में गैप है. दीज आर द सेल्स ऑफ योर बोमैन्स कैप्सूल. वाई पोडो? पोडा वर्ड इज फॉर फीट. फीट मीन्स बेस. तो जो आपका बेस ऑफ बोमैन्स कैप्सूल है ये दिस बेस ऑफ बोमैन्स कैप्सूल, इसमें ये पोडोसाइट्स प्रेजेंट होते हैं जहां पे ये गैप्स होते हैं. ठीक है, इसलिए इनका वर्ड पोडा पोडोसाइट्स है कि ये बेस पे प्रेजेंट होते हैं, इसमें से फिल्ट्रेशन होती है. ठीक है, बात समझ में आई? दीज आर द सेल्स ऑफ द बोमैन्स कैप्सूल. नाउ जो ये वाले सेल्स हैं, ये जो आपका एंडोथीलियम ऑफ द ब्लड कैपिलरी है, ग्लोमेरुलर कैपिलरी है, इसके अंदर भी कहीं ना कहीं गैप्स होते हैं. जो ये वाले गैप्स हैं इनको हम फेनेस्ट्रा बोलते हैं या फिर फेनेस्ट्रेटेड एपिथीलियम बोलते हैं, रादर फेनेस्ट्रेटेड एंडोथीलियम बोलते हैं. ठीक है, बात ऑफ डायलिसिस मैम एक बार डायलिसिस दोबारा से एक्सप्लेन कर दीजिए. ओके, आई विल टेक क्विक वन मिनट. ये डायलाइजिंग मशीन है. ठीक है, इसमें सेलोफिन ट्यूब्स है. चलो बना ली, इसमें आपका ब्लड फ्लो करेगा और यही ब्लड आ रहा है और यही ब्लड जा रहा है. तो जो इसके अंदर सामान है, ये मैंने ब्लड वेसल से लिया. कौन सी ब्लड वेसल से लिया था? आर्टरी से. किसको देंगे? वेन को, ताकि वेन हार्ट को दे और फिर हार्ट लंग को देके ऑक्सीजनेट करके पूरी बॉडी को दे दे वो ब्लड, क्योंकि अभी इनप्योर ब्लड नहीं है, इसमें से सारा यूरिया वूरिया निकाल दिया गया. ठीक है, अब मेरे पास क्या क्या सामान है? मेरे पास यूरिया है बहुत सारा इसके अंदर, जो मैं नहीं चाहती कि इसके अंदर रहे और यहां से बाहर निकल जाए. तो यूरिया बाहर निकालने के लिए मैं चाहूंगी कि अपनी कंसेंट्रेशन ग्रेडियंट के अलोंग मूव कर जाए नाइट्रोसेलुलोस मेम्ब्रेन से. सेमी परमिएबल होता है और कंसेंट्रेशन ग्रेडियंट क्या कहती है कि ऑलवेज मूव्स फ्रॉम अ हायर कंसेंट्रेशन टू अ लोअर कंसेंट्रेशन. तो आपका यूरिया का कंसेंट्रेशन हीमोडायलाइजिंग फ्लूइड में कम होना चाहिए, तभी वो मूव करेगा ब्लड से आपके डायलाइजिंग मशीन में और ब्लड आपका फ्री हो जाएगा उस यूरिया से. जो बाकी सामान है आपके, जैसे कि आपका ग्लूकोस, जैसे कि आपके अमीनो एसिड्स, जैसे कि आपका वाटर, आप नहीं चाहते कि आपके ब्लड से लूज हो, तो आप क्या चाहोगे कि इनकी कंसेंट्रेशन कैसी हो? या आइसोऑस्मोटिक हो, ताकि नो नेट मूवमेंट हो, जैसा आया था वैसा का वैसा निकल जाए. आई डोंट वॉन्ट टू लूज इट, आई वॉन्ट टू कीप इट विद मी. और अगर किसी चीज की कमी है, मैं चाहती हूँ कि वो मेरे ब्लड के अंदर आ जाए, तो मैं उसकी कंसेंट्रेशन क्या करूंगी? यहाँ पे ज्यादा रखूंगी कि ठीक है मेरे ब्लड में वाटर कम है, तो मैं चाहूंगी कि वाटर की कंसेंट्रेशन अगर यहाँ ज्यादा है तो फिर ये वाटर अंदर मूव करेगा. तो आप जो टाइट्रेशन करते हो विद रिस्पेक्ट टू एवरी पेशेंट, उस पर डिपेंड करेगा कि आपकी हीमोडायलाइजिंग कंडीशन या हीमोडायलाइजर जो है उसका फ्लूइड का क्या होगा. तो आपको अप्लाइड क्वेश्चन भी दे सकते हैं कि मान लो पेशेंट को जी ये प्रॉब्लम है कि उसके पास हाई सॉल्ट कंटेंट है और ये, और हम चाहते हैं कि ये मेंटेन रहे, तो आपका डायलाइजिंग फ्लूइड कैसा होना चाहिए? तो आप कंसेंट्रेशन ग्रेडियंट के अकॉर्डिंग उसको बता सकते हो कि वो कैसा होना चाहिए. ठीक है,
You will get the link in the app, bachche, for the morning class. Where you can ask the questions in the tomorrow 8 a.m. morning live class. You can personally telegram me the doubts, please. Anant, dialysis ke baad tired isliye feel hota hai ki bahut zor se pressure se aapka blood mein body se nikal rahi hu aur utne hi pressure se aapki body mein dal rahi hu. Aapki body mein itni khichm khachi kari ja rahi hai. आप थक जाते हो, आपकी बॉडी थक जाती है. इट इज पेनफुल, इट्स नॉट अ वेरी इजी प्रोसेस. योर बॉडी फील्स पेन. जब आपके एक इंजेक्शन लगाते हैं आपको तो दर्द होता है ना, इतना डरते हैं लोग. ब्लड सैंपल निकालने के लिए वो इतनी छोटी सी वायल में 100 ml भी नहीं होता, उसको देने में ऐसा होता है कि आए मेरा खून निकाल दिया. आप सोचो पूरा ब्लड वॉल्यूम निकाला जाता है, वापस डाला जाता है. इट इज वेरी पेनफुल. आई रियली डोंट वॉन्ट एनी वन टू गो थ्रू इट. बेटा बात ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड की नहीं है विद रिस्पेक्ट टू रीनल आर्टरी और रीनल वेन. इट इज विद रिस्पेक्ट टू कि उसमें कितनी इम्प्योरिटीज है आपके यूरिया कंसेंट्रेशन में. तो जो रीनल आर्टरी है इट इज अ ब्लड विच इज गोइंग टू गिव ऑक्सीजन टू द रीनल सेल्स. अब आपके नेफ्रॉन्स को ऑक्सीजन तो चाहिए ना, उनको काम तो करना है, बट ऑक्सीजन के साथ साथ वो यूरिया भी दे रही है उनके फंक्शनल यूनिट्स को कि अब तेरे को मैंने ऑक्सीजन दे दी, अब तू काम कर और यूरिया फिल्टर कर. तो व्हेन वी टॉक ऑफ रीनल आर्टरी विद रिस्पेक्ट टू यूरिया कंसेंट्रेशन तो मैक्सिमम है, बट यू कांट कंपेयर इट विद ऑक्सीजनेटेड एंड डीऑक्सीजनेटेड ब्लड. इट्स द आर्टरी व्हिच इज कैरिंग ब्लड फ्रॉम हार्ट टू किडनी व्हिच इज गोइंग टू सप्लाई ऑक्सीजन टू किडनी सेल्स, किडनी फंक्शनल यूनिट्स. दे नीड ऑक्सीजन टू वर्क. हाउ विल दे एक्टिवली पंप सोडियम इफ दे विल नॉट हैव एटीपी? हाउ विल दे फॉर्म एटीपी इफ दे विल नॉट हैव ऑक्सीजन? तो यहाँ पे प्योर इम्प्योर को यूज ना करके, आप ऑक्सीजनेटेड डीऑक्सीजनेटेड को ना यूज करके ये समझो कि किसमें नाइट्रोजनस वेस्ट ज्यादा होगा किसमें नहीं. बिकॉज प्योर इम्प्योर इज अ वेरी वेग टर्म, किसी के भी टर्म्स में हो सकता है, ऑक्सीजन के टर्म्स में भी हो सकता है, वेस्ट के टर्म में भी हो सकता है. ठीक है, when we discuss reproduction we'll talk about FSH allergen, not here please. Okay, insensible gamma, thank you so much. Saloni Suraj, I have kept a question on creatinine and creatine tomorrow morning 8 a.m. please come if you want to know. Pranshu, I hope your doubt is clear. Harshul, we have a question on cyclosporin also. You're not wrong in saying, but I'll explain you. Again, tomorrow 8 a.m. morning. Rohit, you have to message me on my Telegram ID tomorrow 8 a.m. Anybody else with any other doubt, any other concept? There is no group open tomorrow morning Telegram for 8 a.m. class. Everybody messages me on my Telegram ID. Suraj, detressor muscles, they are present in the bladder. Vaishnavi, can you please tell your doubt? सारा का सारा एक बार में थोड़ी ब्लड निकाल लेते हैं, धीरे धीरे करके निकालते हैं भाई. एक ही वेसल से सारा ब्लड कैसे बाहर आ जाएगा? इट इज अ कॉन्टिन्यूस प्रोसेस, आ रहा है जा रहा है. ठीक है, तुम तो ऐसा समझ रहे हो हार्ट में से सारा ब्लड निकाल लिया, एक दो घंटे लगाए, फिल्टर किया, फिर एक साथ सारा डाल दिया, तब तक हार्ट को बोला अभी तेरे पास कोई ब्लड नहीं है, ऐश कर. ऐसा नहीं होता है. Everybody who is subscribed to Saksham Prime and are enrolled into our Telegram,
They know my Telegram ID. Find me. Ayush, I hope now your doubt is clear. But the trigone word is used for the triangular shape of the bladder. हम बोलते हैं bladder ऐसा दिखता है, but उसके अंदर एक internal ऐसा structure होता है, trigone, triangle जैसा, त्रिकोण आपकी हिंदी में जिसको कहते हैं, ठीक है, कि यहाँ से आपकी ट्यूब एंटर कर रही है जो यूरेटर्स है और यहाँ से आपकी यूरेथ्रा बाहर जा रही है. ये तो आउटर वॉल है जिसमें आपका मसल भी है और कनेक्टिव टिश्यू भी है. ये ट्राइगोन का मतलब है कि दिस इज द ट्राइगोन, द हाइलाइटेड पोर्शन. उसका एक एंट्री पॉइंट है जहां से यूरिन आ रहा है बन के किडनी से, और एक एग्जिट पॉइंट है जहां से जा रहा है. ठीक है, beta sterols, these are derived lipids, cholesterol. Steroid is a type of lipid. Aapka estrogen, progesterone, these are all steroid based hormones. It's a type of biomolecule, derived lipid. Okay, full screen please. Abhi theek hai? Why nitrogenous waste is passively absorbed? Urea है, organic है, membrane cross कर सकता है, passively absorb करते हैं, polar नहीं है, उसके लिए energy लगाने की ज़रूरत नहीं है. Connect with Vishal sir please. He'll help you. Kranti, abhi clear hai? Steroid kya hota hai? Ek biomolecule hai. Ek derived lipid hai. Suraj, tum mere sare questions jo maine kal discuss karne abhi puch loge to fir main kal kaise pata lagaungi ki tumhe kya aata hai aur kya nahi. Kuch to kal ke liye bhi chhod do. I will tell you, Suraj Singh, tomorrow morning at 8 AM. Kuch to surprise lena chahiye na. Why should you have all the fun? Urea, kyunki aapko osmotic concentration of medulla ko maintain karne mein help karta hai. Sirf akela NaCl hi to nahi. कहते ना शटल कॉक की तरह से गोल गोल भाग सकता है, कि उसी को मेडुला की इंटरस्टीशियम को कंसेंट्रेट करना है. तो मेडुला की इंटरस्टीशियम NaCl भी करता है और यूरिया भी करता है, इसलिए नाइट्रोजनस वेस्ट यूरिया को रीअब्सॉर्ब भी करा जाता है, कि सारा का सारा यूरिया जितना बॉडी में सारा नहीं निकाल देते, थोड़ा सा रख लेते हैं मेडुला के अंदर उसकी इंटरस्टीशियम को कंसेंट्रेट करने के लिए. वो सर्कल बनाया था ना काउंटर करंट में, कि असेंडिंग लिंब ऑफ लूप ऑफ हेनले में आता है, फिर वापस कलेक्टिंग डक्ट उसको बाहर भेज देती है मेडुला में, उसकी रीअब्सॉर्प्शन हो जाती है, फिर वापस असेंडिंग लिंब ऑफ लूप में आ जाता है टू मेंटेन द मेडुलरी कंसेंट्रेशन अलोंग विद NaCl. मैं नहीं बताऊंगी डायबिटीज इंसिपिडस, वो भी कल क्वेश्चन में है. डायबिटीज इंसिपिडस वैसे तो एंडोक्राइन का है, ADH से रिलेटेड है, आंसर नहीं बताऊंगी, कल सुबह क्वेश्चन डिस्कस करेंगे. बट इतना मुझे पता लग गया सूरज दैट यू आर हैविंग अ गुड एप्टीट्यूड फॉर गुड क्वेश्चंस एंड गुड फैक्ट्स. थैंक यू कमरूल फॉर हेल्पिंग अदर्स. ईस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्टेरोन आर स्टीरॉइड्स. क्रेजी वंडर आपका क्या डाउट है?
beta, role of heparin Vaishnavi in dialysis is it acts as an anticoagulant. ठीक है, तो जब आप ब्लड बॉडी से बाहर निकालते हो वो आपकी डायलाइजिंग मशीन में जब जाएगा उसमें क्लॉट ना हो जाए उसके लिए हम हिपैरिन डालते हैं. ठीक है, और जब हम बॉडी में वापस डालने लगते हैं तो हम एंटी हिपैरिन डालते हैं कि पता लगे डायलिसिस के बाद बंदे को सर्जरी पे लेके जाना है, कट लगाया और ब्लड क्लॉट ही नहीं हो रहा, है ना. कितना ही हम कोशिश कर रहे हैं हम उसको सील नहीं कर पा रहे क्योंकि उसके अंदर एंटीकोगुलेंट डला हुआ है. तो हम एंटी हिपैरिन फिर डाल के भेजते कि अगर ब्लड क्लॉट करना भी पड़े तो हो जाए. ठीक है, सोनोरियन बताना नहीं है ना, हमने कल का क्वेश्चन डिस्कस करना है. अभी कोई नहीं बात करेगा डायबिटीज इंसिपिडस के बारे में, हम कल बात करेंगे. फॉर दैट यू विल हैव टू कम एट 8 एम tomorrow morning. For that you'll have to subscribe to Saksham and I want you to come and practice questions and give UITS and get better at biology. Okay, chale. So I think that is all. We'll call it a day. We will share all these images with you, all these explanatory notes with you, NCERT markings with you on the Telegram. And please like, subscribe, come tomorrow at 8 a.m. Give UITS. The more questions you solve, the better you get. The more you get to know, aapko kin concepts mein work karna hai. Abhi time hai, aap apne concepts better kar sakte ho. Abhi galti kar sakte ho. But galti tabhi karoge na jab test doge. So please test do. Try to know where you are going wrong. Hai na? And if you get 720 and 720, nothing like it, please come, I'll treat you. Theek hai? So please give UITS, learn from your mistakes, get better on them so that you are well prepared for your NEET. On that note, I'll say good night. Take care. Bye-bye. Thank you for joining and I'm going to see you tomorrow morning.